The first impression that comes to our mind about any college: tall buildings, big classrooms, large lobby areas, thick books, IT labs, assignments, class tests, and projects. Nothing besides that. Every hour, minute, second spent here help us carving and shaping our persona, cultivating innovative mindsets for the challenging world. Learning is a lifelong process. Sharing knowledge, inculcating values of life, spark the innovative horizons of mind. Fun and frolic is the nature of every nook and corner here. A daily dose of thrill we are sure to get here. A very good evening to one and all present today. I, Dr. Manasvi Maheshwari, Associate Professor, Media School, Delhi Metropolitan Education, Noida, welcomes you all to the Students Induction Program, SIP 2021. I welcome our special guest, Mr. Akhilesh Anand from ABP News. I also extend my warm welcome to Professor Amrish Saxena, Dean DME Media School, and Professor Shushmita Bala, Head DME Media School. I also welcome parents, students, and faculty members of DME Media School to this first session of SIP 2021. I also welcome viewers who are watching us live on Facebook right now. I would like to take a moment and introduce Delhi Metropolitan Education to our viewers. DME is an A-grade premier educational institute affiliated to Guru Gobind Singh Indraprastha University, New Delhi, approved by Bar Council of India. The institute offers BBA, BA-LLB, BBA-LLB, and BA-JMC programs. DME believes in imparting world-class education to its students while training them to develop and enhance their skills. This education and training enables them in taking up challenges of the industry and creating a space for themselves with their competence and vigor. DME Media School is one of the most promising media institutes in the country. It offers BA in Journalism and Mass Communication. It is recognized as a school focused on the growth of its faculty and students through academic and co-curricular activities. Major flagship events and initiatives of the school include BG Varghese Lecture Series, Peer-to-Peer FDP, International Film Festival SIFI, International Conference ICANN, Vritika, Convention of Media Students, and newly added in the series is Viz, Vibrant India Series. The Students Induction Program 2021 has been designed with the aim of providing industry interface to our young aspiring journalists. We invite experts from the industry to share their experiences with the students and apprise them with the nuances of the media industry. Today's session will be presided over by Mr. Akhilesh Anand, anchor from ABP News. Now I request Professor Amrish Saxena, Dean DME Media School, to officially welcome the guest and introduce the topic to our attendees. Over to you, sir. Thank you, Manasvi. So it's a matter of great pleasure that we are meeting in another academic session. Because since the time this COVID-19 has struck, everything has got topsy-turvy, in fact. And so this year also the admissions got delayed, and we are starting the session now, which is almost 3 to 4 months delay. But then nevertheless, the young faces who have joined the DME Media School with high hopes, with high aspirations, they are all welcome. And this is a week-long induction program, though we started this induction program last week only, but more or less the things were happening at the home ground, at the internal level. But then from today onwards, we have invited a number of senior people from the industry who are actually working on the ground and who have all those hands-on experience, which can give a vivid account as to the media operations, media functioning, the content of the media and all. So, and we are lucky to have so many guests, so many experts who are experts in different arenas, be it television, be it radio, be it digital media,
media, be it the media, education and research and all. And two of the guests are also joining in this week-long program, one from Australia and another from the UK. But then since television is always considered the mainstream, though when we say the conventional media as compared to the digital media, we make a reference to all three, print, radio, and television. But television has more impact. Television has more mesmerizing effect, and people are always seen glued to the television screen watching something or the other. And normally it is believed, we refer to the communication theory, that television mostly emerge as a message in itself. So television as a medium becomes more powerful than the message. Normally we access to any media for getting some information, for getting some message. So that is how we decided that we should start this week-long induction program with a personality from television who is a known anchor on the TV screen, Mr. Akhilesh Anand. And those who watch television, they need no further introduction of Akhilesh Anand, particularly the kind of program, the one particular program I would like to refer to, which I occasionally watch, which is Ghanti Bajao. So obviously in today's scenario, in the way the journalism is undergoing tremendous changes, so the role of journalism is always debated upon, is always discussed upon as to what exactly is the role. So besides the providing the information to media, one important role that television has, that any media has, and particularly I'm talking about television, it has to help the people in raising voice in all such areas wherein there is a need to raise voice. Because media is such an instrument which can take the grievances, take the agonies, take the problems, take the sufferings of the people to the fore, wherein all those things finally reach to the government and some redressal is possible. As we normally talk about, that media acts as a bridge between the people and the government, so that the government knows as to what all is happening, what kind of problems people are facing, and then some kind of solution is provided by the government. That's a vital role that media plays. And the topic that we have decided for this particular session, which Mr. Akhilesh Anand will be talking about, is TV as a tool of raising voice on matters of public concern. So a lot of public concerns are there, whether it's on the issue of human rights, whether it's on the issue of some pandemic, whether it's on the issue of environment. These are the issues which media has to take up. And Mr. Akhilesh Anand has an expertise in this area. That is why we requested him to focus on this area and to talk about this area, so that these youngsters are enlightened on the issues which are around. And they also learn how to raise voice on the issue which is in fact affecting each one of us in society. So I stop here, and we are looking forward to listen to Mr. Akhilesh Anand. Over to you, Manasi. Thank you, sir. We are delighted to have Mr. Akhilesh Anand with us today. Sir has over 16 years of experience in media and journalism field. He did his graduation from Hindu College, University of Delhi, and PG Diploma in Radio and TV Journalism from Bharatiya Vidya Bhavan, New Delhi. In February 2004, he started off his career as a freelance journalist, and he worked for various newspaper publications like Outlook Magazine, Navbharat Times, Hindustan Times, and Dainik Jagran. In 2005, he joined BAG Films and Media Limited as correspondent, where he worked for 3 years. In 2008, he started working as a news anchor with News 24. After 2 years, he joined Zee News as a news anchor. Thereafter, in 2012, he rejoined News 24, where he worked for 4 years. In 2016, he joined ABP News, where he hosted various popular shows such as Live Bulletin, Kaun Banega Mukhyamantri, and Ghanti Bajao, to name a few. Sir will address these students on the topic, television as a tool of raising voice on matters of public concern. Over to you, Akhilesh ji. Thank you. And aap sabhi logon ko mera bahut bahut namaskar. और मेरे लिए बहुत खुशी की बात यह है कि दरअसल जिन बच्चों से आज बात होगी, मुझे जैसा कि अमरीश जी ने भी बताया
कि ये सारे फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, मतलब अभी अभी इन्होंने मेरे ख्याल से एडमिशन लिया है, तो ये जो पत्रकारिता की नई पौध तैयार होने वाली है, इसे कैसे आप लोग मतलब खाद पानी दें ताकि ये बहुत बढ़िया फल वृक्ष बने, पेड़ बने, इसके लिए अगर मैं भी इसमें कुछ भूमिका अदा कर सकता हूँ तो मेरे लिए बड़ा अच्छा लगेगा। और मैं टॉपिक पर आऊँ उससे पहले बच्चों से ये कहना चाहूंगा कि देखिए 16-17 साल से मैं इस इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ। एक बात जो आप लोगों के सामने अभी आएगी आने वाले कुछ सालों में, या आपके दोस्त यार अभी से कह भी रहे होंगे कि पत्रकारिता में नौकरी बहुत मुश्किल से मिलती है, नौकरी की कमी है, और नौकरी के लिए जरूरी है कि आप किसी को जाने, ऐसा मत सोचिए। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ कि अगर आप में टैलेंट है, आप प्रतिभाशाली हैं, आप मेहनत से पढ़ाई करते हैं, आपको समझ है समाज की, इतिहास की, राजनीति शास्त्र की, बाकी चीजों की, आपको आराम से नौकरी मिलेगी और बहुत अच्छा पैसा भी मिलता है। तो मैं जब भी बच्चों के बीच जाता हूँ तो सबसे पहले ये चीज क्लियर कर देता हूँ कि आप नेगेटिव होकर बिल्कुल ना सोचें जर्नलिज्म को लेकर। और जो एक माहौल बना हुआ है आज की तारीख में पत्रकारिता को लेकर, तमाम तरह के सवाल खड़े होते हैं, ये कहा जाता है कि ये बिके हुए हैं, वो बिके हुए, ऐसी भी कोई स्थिति नहीं है। हर जगह हर तरह की गलतियां होती हैं, दिक्कतें होती हैं। आप किसी भी क्षेत्र में चले जाएं, चाहे वो राजनीति का क्षेत्र हो, चाहे आप किसी भी क्षेत्र में आप चले जाएं, राजनीति छोड़ दीजिए, आप मिलिट्री वालों की बात कर लीजिए, पुलिस की बात कर लीजिए, प्रशासन की बात कर लीजिए, जुडिशरी की बात कर लीजिए। इनफैक्ट मैं तो अभी घंटी बजाओ में कल जो मैंने एक स्टोरी दिखाई थी उसके बारे में बताऊं तो वहां पे शिक्षक घोटाला कर रहे थे, जो टीचर्स थे वही घोटाला कर रहे थे। तो हर जगह हर तरह के लोग होते हैं, इसलिए आप सकारात्मक होकर अपने करियर की शुरुआत करिए। सबसे पहली बात, खूब पढ़ाई लिखाई करनी है आप लोगों को, और उसके लिए बहुत जरूरी है कि आपके पास राजनीति की समझ हो, इतिहास की समझ हो, साहित्य की समझ हो, और इसके लिए खूब किताबें पढ़िए। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के ज्ञान पे बिल्कुल मत जाइएगा, आप लोग नए बच्चे हैं, अभी नए नए आ रहे हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ अखबार पढ़िए और अपना विचार खुद तैयार कीजिए। किसी के जाहिर किए गए विचारों पर यकीन मत कीजिए और उसके आधार पर प्रभावित ना हो। तो ये थोड़ी सी बात मैंने शुरू में आपको बता दी। अब मैं आज के टॉपिक पे आता हूँ, जो आप लोगों ने मुझे विषय दिया है कि ये जो टीवी है इसे कैसे मतलब पब्लिक की जो आवाज है उसे बुलंद करने के लिए एक टूल की तरह, एक औजार की तरह कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें एक छोटी सी बात मैं कहना चाहूंगा, दरअसल देखिए टीवी की ताकत बहुत बड़ी ताकत है। भले आज की तारीख में कुछ खास वजहों से राजनेता इसे खारिज करते हों या अलग अलग पार्टी के लोग एक दूसरे पर आरोप लगाते हों, मीडिया वालों को लेकर लांछन लगाते हों, लेकिन आज भी मैं आपको बता दूं कि मीडिया का एक बड़ा तबका ऐसा है जो बहुत बढ़िया काम कर रहा है। वो बात आपके सामने शायद नहीं आ पाती है और कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिसको लेकर ज्यादा चर्चा हो जाती है। तो ये टूल तो है, एक औजार तो है। मैं अपने शो की सिर्फ अगर मैं बात कर लूं, जो घंटी बजाओ शो है एबीपी न्यूज का, हमारे शो में हर वो मुद्दा उठाया जाता है जिससे सीधा जनता का वास्ता होता है, हमारा आपका वास्ता होता है, हमारी और आपकी जो जिंदगी है उसे प्रभावित करने वाले जो मुद्दे होते हैं सिर्फ और सिर्फ उसी को हम उसमें तरजीह देते हैं। यानी शुद्ध समाचार, खालिस खबरें, कहीं भी कोई मिलावट नहीं, न्यूज कोई व्यूज नहीं। अब दिक्कत दरअसल ये हो गई आज की तारीख में, मैं आपको बताऊं कि न्यूज पर व्यूज भारी है। आप लोग अखबार पढ़ते होंगे, उसमें क्या देखते हैं कि एक एडिटोरियल पेज होता है, संपादकीय पन्ना होता है, वहां पर विचार होते हैं यानी व्यूज होते हैं। अगर पूरे अखबार को व्यूज से रंग दिया जाए, सिर्फ उसमें विचार व्यक्त कर दिए जाएं, तो आप सोचिए क्या आपको अखबार पढ़ना पसंद आएगा? मेरे ख्याल से आप नहीं पढ़ना चाहेंगे, क्योंकि आपको उसमें खबरें नहीं मिलेंगी, आपके आसपास की खबरें, समाज की खबरें, देश की, विदेश की। तो उसी तरीके से टीवी में थोड़ी सी दिक्कत बीच में आई थी कि उस पर, और अभी भी है, मैं तो बहुत ईमानदारी से इस बात को कबूल करता हूं कि व्यूज बहुत भारी है, विचार। हमारा प्रयास ये होना चाहिए कि हम न्यूज को उसमें जगह दें, और घंटी बजाओ शो के माध्यम से हम लोग ये करते हैं। मैं आपको दो तीन खबरें बताना चाहूंगा, उसके बाद मैं कोशिश करूंगा अगर आप लोगों से बातचीत हो सके तो मुझे ज्यादा बेहतर लगता है कि दो तरफा संवाद हो, टू वे कम्युनिकेशन। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो मैं उसका जवाब भी आपको दूंगा। देखिए घंटी बजाओ में कल हमने क्या स्टोरी दिखाई थी, घंटी बजाओ में कल हमने दिखाया कि कुछ विश्वविद्यालय में जो कुलपति हैं, जो वाइस चांसलर हैं, वही घोटाला कर रहे हैं, भ्रष्टाचार कर रहे हैं। अब आप सोचिए एक यूनिवर्सिटी में अगर इस तरीके से घोटाला होगा तो उसके अधीन के जो कॉलेज होते हैं वहां पर क्या पढ़ाई लिखाई का माहौल बन सकता है? ये बिहार की कुछ यूनिवर्सिटीज का हाल हमने दिखाया था, वहां पर बड़े बड़े वाइस चांसलर हैं, नामी हैं, जो कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर रहे, बड़े बड़े विश्वविद्यालयों में, 5-6 विश्वविद्यालय में रहे, और अब जाके बिहार के कुछ अलग अलग यूनिवर्सिटीज में वो वाइस चांसलर हैं, कुलपति हैं, और उन पर ये गंभीर आरोप लगा कि आंसर शीट के बहाने या जो कुछ और मटेरियल खरीदे जाते हैं विश्वविद्यालयों में बच्चों की पढ़ाई लिखाई से संबंधित, उसमें करोड़ों का घपला हुआ है। अब चूंकि ये जो कुलपति होते हैं इनकी एक तरीके से सीधे राज्यपाल को रिपोर्टिंग होती है, तो ये मसला इतना पेचीदा हो जाता है और इतना हाईफाई हो जाता है कि इस पर जल्दी लोग उंगली उठाने से डरते हैं। लेकिन घंटी बजाओ शो में हमने बकायदा अपने रिपोर्टर्स को भेजकर वहां पर पड़ताल की है, वो सारी खबरें दिखाई हैं।
अगर आप YouTube पर जाकर कल का घंटी बजाओ शो का एपिसोड देखें तो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से पब्लिक कंसर्न की जो चीजें होती हैं उसको हमने जनता के सामने रखने का प्रयास किया। और आपको पता है ये जो विश्वविद्यालय होते हैं इसे हम शिक्षा का मंदिर कहते हैं, आप जहां पढ़ते हैं कॉलेज है, यहां से नई जो पौध है, नए जो बच्चे आते हैं उनका भविष्य तैयार होता है। अगर वहां पर इस तरीके की चीजें चलेंगी तो आप समझ सकते हैं कितना बड़ा पाप है, कितना बड़ा अपराध है। तो हमने इसका पर्दाफाश किया और देखिए उसका असर भी हुआ है। आज ही हमें ये खबर मिली है कि इस मामले में जांच के लिए राज्यपाल ने संस्तुति कर दी है। अब आप सोचिए तुरंत इंपैक्ट हुआ, यानी खबरों का इंपैक्ट होता है। टीवी को अगर एक टूल की तरह इस्तेमाल करें, एक औजार की तरह इस्तेमाल करें पब्लिक की आवाज को उठाने के लिए, बुलंद करने के लिए, तो उसका असर होता है और आज भी होता है। मैं आपको दो तीन और खबरें बताता हूं। अभी एक पंजाब में बड़ा मुद्दा बन गया है, आज की खबर है कि वहां पर जो टीचर हैं, शिक्षक हैं, वो मांग कर रहे हैं कि उन्हें अस्थायी किया जाए या फिर उन्हें नौकरी दी जाए। इसके बारे में कल हमने घंटी बजाओ शो परसों दिखाया था, कल नहीं परसों, और आज अरविंद केजरीवाल वहां पर गए हैं, टीचर्स की के हड़ताल में शामिल हो गए। ये राजनेता भी बहुत गौर से देख रहे थे इन चीजों को, उन्हें समझ में ये चीज आ जाती है कि कौन सा बड़ा मुद्दा है और होना भी चाहिए, लेकिन हमने इसको मुद्दा बनाने का काम किया। परसों जब हमने रिपोर्ट दिखाई तो हमने ये बताया कि पंजाब में आज की तारीख में क्या हालात हैं। वहां पर कुछ जगहों पर एक स्कूल में 161 बच्चों को पढ़ाने के लिए एक टीचर है। अब आप सोचिए क्या बच्चों की पढ़ाई होती होगी, 161 जो स्टूडेंट्स हैं उनको पढ़ाने के लिए एक टीचर, मतलब इतनी खराब स्थिति है प्राइमरी स्कूल में। और दूसरी तरफ टीचर्स नहीं है, अगर 100 टीचर की जरूरत है प्राइमरी स्कूल में पंजाब में तो वहां पर 40-50 टीचर सीट है, मतलब आधी सीटें खाली हैं। एक तरफ सरकार भर्तियां नहीं कर रही है, दूसरी तरफ इस तरीके के हालात हैं, टीचर्स प्रदर्शन कर रहे हैं, 10-10 साल से वो टीचर परमानेंट नहीं किए गए। अब जो टीचर परमानेंट नहीं किया जाएगा अब क्या पढ़ाएगा? उनमें कई टीचर्स ऐसे ही हैं जिनके हमने स्टोरी दिखाई कि वो बच्चों को पढ़ाने के बाद ऑटो चलाते हैं ताकि उनके घर का खर्च चल सके। तो जिसे हमने ये कहा कि हमारे बच्चों के भविष्य को संवारेंगे, उनकी अगर हमने ये हालत बना दी है, हमने का मतलब सिस्टम ने, सरकार ने, तो फिर सोचिए आप कि वो कैसे होगा, बच्चे कैसे पढ़ेंगे, उनके दिमाग में क्या चीज जाएगी, कौन सा टीचर खुश मिजाजी के साथ अच्छे मूड के साथ बच्चों को पढ़ाएगा जिसके सामने ये रहेगा कि भाई घर जाना है मुझे, तो फिर गैस की व्यवस्था करनी है, बच्चों के खाने की व्यवस्था करनी है, उनकी किताबों की व्यवस्था करनी है, उनके फीस की व्यवस्था करनी है, जो अपने इन्हीं इसी मकड़ जाल में जो उलझा रह जाएगा वो बच्चों के लिए क्या कर पाएगा। तो ये स्टोरी हमने दिखाई और देखिए उसका असर ये हुआ कि जो शिक्षक लगातार हड़ताल कर रहे थे, जिनकी ओर कोई ध्यान नहीं दे रहा था, मतलब मैं आपको बताऊं कि चरणजीत सिंह चन्नी का काफिला गुजरा करता था सीएम का और टीचर्स उनके सामने आ जाते थे, पुलिस वाले उन्हें हटा दिया करते थे। परसों जब हमने स्टोरी दिखाई है, पूरा आधे घंटे का हमने पूरा एपिसोड दिखाया था, आज खबर आई कि अरविंद केजरीवाल उन शिक्षकों के बीच पहुंच गए, 48 शिक्षकों के बीच। अरविंद केजरीवाल भले ही जिस भी वजह से पहुंचे, उन्हें इसमें वोट नजर आ रहा हो, लेकिन इंपैक्ट होता है ना, असर होता है। आज केजरीवाल के पहुंचने की वजह से वो इतना बड़ा मुद्दा बन चुका है, मैं आपको बताऊं कि चन्नी सरकार को अब इस पर ध्यान देना ही पड़ेगा। तो हमने एक टूल की तरह काम किया, हमने एक औजार की तरह काम किया कि हम उस बात को सत्ता के शिखर पर बैठे लोगों तक पहुंचाएं जो नहीं सुन रहे इन चीजों को, जो इस तंत्र का हिस्सा है। इसी तरीके से मैं आपको बताऊं, दो तीन दिन पहले हमने स्टोरी की थी उत्तर प्रदेश को लेकर। यहाँ पर आपको पता होगा, आप में से कई बच्चे अगर अखबार वगैरह पढ़ते होंगे, योगी आदित्यनाथ जब मुख्यमंत्री बने तो उन्होंने गड्ढा मुक्त सड़कों का वादा किया था। तो हमने घंटी बजाई कि देख लीजिए गड्ढा मुक्त तो सड़कें नहीं हुई, गड्ढा युक्त जरूर है। आप पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर हवाई जहाज उतारने की बात कर देते हैं, लेकिन आज भी उत्तर प्रदेश के कई शहर हैं, कस्बे हैं, जहां पर जो गलियां हैं, जो सड़कें हैं, जो पगडंडी हैं, वहां पर सड़कों की हालत इतनी खराब है कि आए दिन हादसे होते हैं। और आप ये जानकर दंग रह जाएंगे बच्चों कि उत्तर प्रदेश में, जो पूरे देश भर में हादसों की वजह से लोगों की जान जाती है सड़क हादसों में, उसका 50% उत्तर प्रदेश में होता है। यानी देश भर में साल भर में अगर 100 लोगों की जान जाती है सड़क हादसों में गड्ढों की वजह से, तो उसमें 50 लोगों की जान सिर्फ यूपी में जाती है। तो ये जो गड्ढा मुक्त सड़क की बात थी, ये तो गलत साबित हुई ना। फिर ये कौन बताएगा? ये हमारा बताने का काम है, मीडिया का बताने का काम है, ताकि ये बात उन लोगों तक पहुंचे। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सरकार ही इसके लिए गुनहगार है, हो सकता है सरकार तो बजट दे रही है, लेकिन जो पीडब्ल्यूडी उसके अधीन है, जिसका ये काम है देखना, अगर वहां पर बैठे लोग नहीं कर रहे हैं तो उनकी घंटी तो बजनी चाहिए, घंटी बजनी चाहिए और ये बात उन लोगों तक पहुंचनी चाहिए जो गूंगे बहरे बनकर बैठे हुए हैं और उसका असर होता है। इसके अलावा मैं आपको बताऊं, हमने अभी हाल में ही एक और स्टोरी की थी उत्तर प्रदेश को लेकर ही। आपको याद होगा प्रधानमंत्री मोदी जी उत्तर प्रदेश में जब गए थे अभी प्रचार करने कुछ दिनों पहले, तो उन्होंने कई अस्पतालों के बारे में कहा था यूपी में कि हमने यहाँ कई अस्पताल बना दिए हैं और ये पूरा हब बनने जा रहा है आने वाले दिनों में, जो हॉस्पिटल्स के लिहाज से अगर देखा जाए, खासतौर पर उनका पूर्वी उत्तर प्रदेश को लेकर ये कहना था। हमारे रिपोर्टर्स गए और हमने वहां पड़ताल करके ये जानकारी जुटाई कि 7-8 तो ऐसे अस्पताल हैं जहां बिल्डिंग भी नहीं बनी है पूरी तरीके से, और उसका शिलान्यास कर दिया गया, शिलान्यास ही नहीं, वहां उद्घाटन कर दिया गया। अब आप सोचिए जहां बिल्डिंग नहीं है, मतलब जो बुनियादी सुविधा होनी चाहिए मरीज के इलाज के लिए, जब वही नहीं है तो मरीज का इलाज कहां से होगा?
बाकी चीजें तो बाद में आती है ना, पहले आप एक अस्पताल में जाते हैं इलाज के लिए, तो आप क्या देखते हैं, बिल्डिंग है कि नहीं है, खुले में तो इलाज करवाएंगे नहीं, तो हमने इस पर घंटी बजाई, उसका भी असर हुआ है। हमने प्रदूषण को लेकर बड़ा मतलब मुद्दा उठाया था दिवाली के आसपास, जब पटाखे बहुत फोड़ रहे थे लोग, और आपको पता है कि उस पर धर्म विशेष से जोड़कर एक बड़ा मुद्दा बनाने का प्रयास किया गया था, तब भी हमने तार्किक तरीके से आंकड़ों के जरिए जनता को समझाने का प्रयास किया था कि देखिए ये जो प्रदूषण है जिसकी वजह से दिल्ली एनसीआर में एक गैस चैम्बर की तरह बन जाता है हर साल इस वक्त में, लोगों का जीना मुश्किल हो जाता है, इसे हम आप ही नहीं प्रभावित होते हैं, हमारे बच्चे होते हैं प्रभावित, उनके लंग्स कमजोर होते हैं, उनके लंग्स बन रहे होते हैं, डेवलप हो रहे होते हैं, आप सोचिए उनको हम क्या देने जा रहे हैं आने वाले दिनों में, अगर उन्हें हम स्वच्छ हवा भी नहीं देंगे तो फिर हम कितना बड़ा अपराध कर रहे हैं। तो हमने इस मसले को भी उठाया था, हालांकि ट्विटर पर इसे दूसरे तरीके से देखा गया, इसमें ट्रोल भी किया गया था, सुप्रीम कोर्ट को लेकर भी सवाल खड़े किए गए थे, सुप्रीम कोर्ट का इस मामले में आदेश था ना पटाखों पर बैन के लिए, तो उसे भी ट्रोल किया गया था, लेकिन हमने तार्किक तरीके से लोगों को समझाने का प्रयास किया। देखिए कई बार ऐसा होता है कि इस राह में कई मुश्किलें आती हैं, आपको कई लोग दूसरे ढंग से इन चीजों को तोड़ मरोड़ कर पेश करने का प्रयास करेंगे, लेकिन हमें उस पर अडिग रहना है, जो सच है जो सही है हमें उसके साथ रहना है, और हमारी ये कोशिश होती है घंटी बजाओ में कि हम यही करें। प्रदूषण पर हमने जब बाकायदा जो वो स्टोरी दिखाई थी तब हमने बताया था कि कितने लोगों की जान इस देश में आज जा रही है प्रदूषण की वजह से, आप दंग रह जाएंगे ये जानकर कि कोरोना से जिन लोगों की जान गई उससे कम लोगों की जान नहीं जाती है प्रदूषण की वजह से साल भर में देश भर में, तो हमें इस बारे में भी सजग होना है। इसके अलावा हमने कोरोना पर भी घंटी बजाई थी कि कोरोना को लेकर जो लोग आजकल लापरवाह हो चले हैं, तो लोगों की भी घंटी बजाओ जो नहीं समझ रहे हैं इस चीज को, इसकी गंभीरता को, और सरकार की भी, तंत्र की भी, पुलिस और प्रशासन की भी। आपको याद है ना कोरोना के समय कितनी सख्ती होती थी, पुलिस वाले घूम रहे होते थे, कई बार जिन लोगों ने मास्क नहीं लगाया होता था उनकी पिटाई हो जाया करती थी। आज क्या है, कहीं भी आप जाएं किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं, आराम से लोग घूम फिर रहे हैं, जबकि आपको पता है कि एक नया वेरिएंट कोरोना का आ चुका है, और कहीं अगर हिंदुस्तान में वो घुस गया तो आप सोचिए कितनी बड़ी तबाही फिर हो सकती है। तो हमने अपनी जिम्मेदारी समझते हुए इस पर भी घंटी बजाने का काम किया, पूरी रिपोर्ट हमने दिखाई। तो मेरे कहने का मतलब ये कि कुछ जो मैंने आपके सामने ये कहानियां रखी, कुछ रिपोर्ट्स रखी, उसका मकसद आपको बताना ये था कि आज भी टीवी एक बहुत बड़े औजार के तौर पर काम कर रहा है जनता की समस्याओं को सुलझाने के लिए। आप भले कह लें कि उसमें लाख दिक्कत है, बहुत तरह के घालमेल होते हैं, खबरों में मिलावट भी होती है, मैं मानता हूं इस बात को, मैं बहुत ईमानदारी से स्वीकार करता हूं, लेकिन आज भी हम लोग बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, और आप लोगों को मैं कहना चाहूंगा कि बहुत ही स्वच्छ मन के साथ, निर्मल मन के साथ, पवित्र मन के साथ इस फील्ड में आइए और आगे जाके एक अच्छे पत्रकार के तौर पर अपने आप को स्थापित कीजिए। मैं आपको फिर कह रहा हूं, बार बार कहता हूं, मैं बच्चों के बीच जब भी जाता हूं यूनिवर्सिटी में, जब मैं बातचीत करता हूं, आज तो ऑनलाइन बात कर रहा हूं, वैसे आपके सामने भी आता हूं, कि नौकरी है, नौकरी को कोई दिक्कत नहीं है, डिजिटल आ गया है, डिजिटल मीडिया, उसमें भी बहुत सारी नौकरियां हैं हमारे यहाँ, या अगर मैं एबीपी न्यूज़ की बात कर लूं तो हम जितने लोग आज टीवी में काम करते हैं उससे कोई छोटी टीम हमारी डिजिटल की नहीं है, चाहे वो फेसबुक की टीम हो, यूट्यूब की टीम हो, या फिर इंस्टाग्राम की टीम हो, कू ऐप वाले भी हम अब बैठने लगे हैं, मतलब बहुत सारे काम है, तो काम की कोई कमी नहीं है, लेकिन हाँ आपको पढ़ना पड़ेगा। और एक अच्छा पत्रकार वही होता है जो समाज की समझ रखे और जो अपनी जानकारी रखे, बुनियादी जानकारी। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे चलने वाली चीजों को पढ़कर कभी आप अच्छे जर्नलिस्ट नहीं बन सकते हैं। और एक अच्छा इंसान भी वही होता है जिसकी अपनी विचारधारा हो और तार्किक हो, जो तर्क की कसौटी पर खरा उतार कर अपने आप को कहीं पर किसी बात के साथ जोड़े या उसे हटाए। मतलब ऐसा नहीं है कि किसी ने कह दिया तो हमें मान लेना है, टीवी वाले भी कहते हो या न्यूज एंकर भी कहते हो तो मत मानिए, आप सोचिए क्या सही है क्या गलत है, और तभी आप समझेंगे जब आप किताबें पढ़ेंगे। आपके सामने अभी बहुत मौका है, मुझे मैं पूरी तरीके से ये आशान्वित हूँ इस बात को लेकर कि आपके कॉलेज में बहुत बढ़िया लाइब्रेरी होगी, पुस्तकालय की व्यवस्था वहां पर होगी, वहां जाइए, किताबें इशू करवाइए, पढ़िए, थोड़ा सा जो ट्रेडिशनल मेथड है ना पढ़ाई लिखाई का उसको, उस पर भी यकीन कीजिए, बहुत कुछ आप सीखेंगे। मैंने तो दिल्ली यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की, मैं हिंदू कॉलेज में था, तो वहां पर तो हमारी लाइब्रेरी बहुत बढ़िया थी, बहुत सारी किताबें मैं पढ़ता था। और आप सिर्फ हिंदुस्तान की ही समझ मत रखिए, विदेशों के बारे में भी पढ़िए, वहां की सोसाइटी को समझिए। एक जर्नलिस्ट के लिए ना समाज को समझना सबसे जरूरी होता है, तभी वो एक अच्छा पत्रकार बन सकता है, वरना दूसरों की कही बातों में आ जाएगा। और आज की तारीख में तो आप समझ लीजिए पत्रकारिता एक तरीके से दोधारी तलवार पर चलने के बराबर है, जिस तरीके का माहौल बना दिया गया है उसमें बहुत समझदारी के साथ चीजें करनी पड़ती हैं। मैं याद करता हूं लगभग आज से 10 साल पहले जब मैं डिबेट के शोज किया करता था, तो जो मैंने सवाल पूछ दिया वो पूछ दिया, उस पर कम से कम मेरे गेस्ट सवाल नहीं खड़े करते थे। आज तो आप सवाल पूछते नहीं है कि गेस्ट ही हावी होने की कोशिश करने लगते हैं, तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि नॉलेज हो आपके पास, तो ज्ञान की गंगा तो बहाइए ही। और मैंने जैसा आपको बताया कि बहुत जरूरी ये है कि आप ईमानदारी से पढ़ाई लिखाई को ध्यान देते रहें और उस पर जाकर मतलब बहुत ज्यादा अपने आप को तैयार की जाने वाली चुनौतियों के लिहाज से। एक छोटी सी स्टोरी का मैं आपके सामने जिक्र करना चाहूंगा, चूंकि
ये क्लियर करना, मैं बार बार कह रहा हूँ, मेरा पूरा प्रयास रहता है अब नए बच्चों के सामने कि ये क्लियर कर दूं कि पत्रकारिता में सब कुछ खराब नहीं है, बहुत कुछ बढ़िया है और बहुत बढ़िया है। आज इसीलिए बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जिसका खुलासा हम लोग करते हैं, और पूरी दुनिया भर में, सिर्फ देश भर में नहीं, पूरी दुनिया भर में पत्रकार बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। उस पॉजिटिव एस्पेक्ट को आप समझिए। मैं खुद से जुड़ा एक वाक्य आपके सामने रखना चाहूंगा। थोड़ी पुरानी बात है, तो मैं क्राइम रिपोर्टर के तौर पर काम किया करता था, और एक धारूहेड़ा जगह है, वहां पर मैंने एक स्टोरी की थी, रेवाड़ी में। हुआ यूं था कि कुछ दबंगों ने शराब वराब पी ली, उसके बाद मौज मस्ती करने लगे, और शराब के नशे में इस कदर वो धुत हो गए कि उन्हें ये नहीं पता चला कि एक युवक को जो वहीं काम करता था ढाबे में, उसको उन्होंने बांध कर एक आग नीचे से उन्होंने आग लगा दी और उसके ऊपर एक बांस की बल्ली में ऐसे बांध कर लटका दिया, इसलिए कि उसे वो एंजॉय कर रहे थे एक तरीके से। कई लोगों को इन चीजों में ना सेडिस्टिक प्लेजर का एहसास होता है, कुछ ऐसा वो कर रहे थे, वो मारना उसे नहीं चाहते थे, लेकिन क्या हुआ कि ये तो शराब के नशे में धुत थे पांच छह लोग, वो बल्ली धीरे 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 झुकती चली गई और वो इंसान जो है जल गया उसमें। अब मेरे पास ये खबर आई कहीं से, उसको आनंद फानंद में, उसी युवक को अस्पताल में भर्ती करवाया गया, उसकी हालत बहुत खराब थी, मतलब मरणासन्न स्थिति में, फिर उसे बर्न वार्ड में भर्ती करवाया गया और पूरी पुलिस की सुरक्षा में, क्योंकि बड़ा प्रभावशाली किस्म के लोग थे, चार पांच लोग जो थे, तो कोई उसे मिलने ना जाए ताकि वो चीज बाहर ना आने पाए, इस चीजों का ख्याल रखा गया। मैंने क्या किया कि स्टिंग ऑपरेशन कर लिया, जो खुफिया कैमरे होते हैं ना उनकी निगाह से, उसको अपने हम लोगों ने शर्ट के नीचे छिपाए उपाए, वो मैं आपको डिटेल में नहीं बताऊंगा, गए और हम लोगों ने उसका स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर लिया उस इंसान का। दो दिन के बाद मुझे खबर मिली कि वो शख्स मर गया, इस कदर वो जल गया था कि उसकी मृत्यु हो गई। हमारे पास उसका डाइंग डिक्लेरेशन था, मतलब मरने से पहले जो उसने वक्तव्य दिया था, जो स्टेटमेंट जिसे बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है अदालत में। ये चीज उन लोगों को पता चल गई जो चार पांच लोग थे। अब मेरे पास अलग अलग माध्यमों से फोन आने लगे, कभी किसी सीनियर जर्नलिस्ट के जरिए, कभी पुलिस वाले के जरिए, कि आप वो टेप गायब कर दो और उसकी कीमत, बहुत बड़ी कीमत हम आपको देंगे। क्या कीमत थी मैं पैसे से नहीं बताऊंगा, लेकिन बहुत पैसे थे, मतलब इंसान सोचेगा जरूर एक बार। ये 10 साल पुरानी बात है, तब तो और भी साधनों की कमी थी, मेरी भी कोई सैलरी उस वक्त बहुत ज्यादा नहीं थी, लेकिन मैं डिगा नहीं, मैं अड़ा रहा। और ना सिर्फ वो स्टोरी हमने चलवाई अपने चैनल पर, बल्कि प्रोमो चलाकर लीड स्टोरी के तौर पर उसे चलाया गया, और उस खबर का ये इम्पैक्ट हुआ कि वो चारों उम्र कैद की सजा मिली, चारों पांचों को, उस वीडियो के आधार पर। और जो स्टोरी हमारे चैनल पे, तब स्टार न्यूज हुआ करता था, स्टार न्यूज पर ये खबर चली थी। तो फिर से वही बात जो आप लोगों ने आज मुद्दा रखा है, विषय रखा है, कि पब्लिक की आवाज उठाने के लिए ये कैसे एक टूल की तरह टीवी को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जितने मैंने आपको उदाहरण दिए उससे आप इतना तो समझ ही गए होंगे कि टीवी आज की तारीख में भी एक बहुत बड़ा औजार है जनता की समस्याओं को सुलझाने के लिए, उनकी बात को हुक्मरानों तक पहुंचाने के लिए, उन लोगों तक पहुंचाने के लिए जो हमारी और आपके तकदीर का फैसला करते हैं। बाकी मैं चाहूंगा अगर आपके मन में कुछ सवाल हो तो मुझसे सवाल पूछिए, तो मैं थोड़ा और बेहतर बता पाऊंगा, क्योंकि आपके टीचर्स तो प्रोफेसर हैं, उनको बहुत बोलने की आदत होती है, हम लोग को बहुत ज्यादा बोलने की आदत नहीं होती, बल्कि सवाल पूछने की आदत होती है। सर आप, एक तो आपने बहुत ही कम समय में बहुत ही सारी बातें कवर करी हैं और क्वेश्चंस यहाँ पे लगातार आ रहे हैं, तो पहले तो मैं आपसे ये बोलना चाहूंगी, क्योंकि आपका इतना लंबा पीरियड रहा है काम में, तो और आपने फील्ड में काम किया है, तो मैं चाहती हूँ आप स्टूडेंट्स को ये जरूर बताएं कि फील्ड वर्क में काम करने की इम्पोर्टेंस क्या है, क्योंकि इन लोगों के लिए काफी जगहों पे ऐसे सवाल आते हैं, एंकर बनना चाहते हैं सीधे, तो ये एंकर तक की जो जर्नी है आप थोड़ा सा इसको एलैबोरेट जरूर करें कि कितना इम्पोर्टेंट है, जैसे आपने ऑलरेडी कहा कि काम करें पढ़े, उसके अलावा फील्ड के लिए तैयार हुए, ये बहुत एक चीज आपकी आपसे आएगा तो सब लोग बहुत ज्यादा मोटिवेटेड होंगे। नहीं देखिए, आपने बहुत अच्छी बात कही है। दरअसल देखिए, एंकर क्या होता है, एक एंकर अपने आप में समझिए कि एक चलता फिरता टीवी चैनल है, उसके अंदर एक प्रोड्यूसर भी होता है जो स्टोरीज लिखता है, एक वीडियो एडिटर भी होता है जो स्टोरी को एडिट करता है, एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट भी होता है जो व्यू करता है पैकेज के पीछे जो आप आवाज सुनते हैं, और एक कंप्लीट जर्नलिस्ट होता ही है क्योंकि अपनी बात रख रहा है। तो कोई भी चैनल बिल्कुल आपको शुरुआत में एंकर नहीं बनाएगा, ये मानकर चलिए, क्योंकि एंकर जो बोलता है वो बातें सीधे ऑन एयर जाती हैं, उस संस्था से जुड़ी सारी चीजें वो लेकर चल रहा होता है, मतलब किसी तरह की उसने गलती की आप समझिए कि उसकी बहुत बड़ी कीमत उस संस्थान को अदा करनी पड़ेगी। तो एंकर आपको कोई भी न्यूज चैनल फौरन नहीं बनाता है और एकदम से नहीं बनाए जाते हैं, एंटरटेनमेंट के एंकर्स बन जाते हैं फौरन, कई बार होता है कि आपको एंटरटेनमेंट की फील्ड में मौका दे दिया जाता है, लेकिन जो लोग लाइव एंकरिंग कर रहे होते हैं तमाम खबरों पर, अचानक से तो बनते नहीं हैं। मैंने अपने करियर की शुरुआत की थी आउटलुक मैगजीन से, मैं स्क्रिप्ट लिखा करता था। सबसे पहली चीज मैं आप लोगों को कहूंगा कि आप लोग लिखने का अभ्यास करें, लिखने के लिए पढ़ना जरूरी होता है,
जब आप लिखेंगे तो अपने आप पढ़ने लग जाएंगे, तो उससे आपको जानकारी मिलेगी। अच्छा, फील्ड में जहां तक काम करने की बात है, वो तो बहुत ज्यादा जरूरी है। जब तक आप फील्ड में नहीं जाएंगे, लोगों से नहीं मिलेंगे जुलेंगे, तब तक आपको ये एहसास नहीं होगा कि पब्लिक क्या सोच रही है। क्या होता है कि हम जब स्टूडियो में रहते हैं ना, तो हम एक दायरे में रहते हैं, हमारा अपना एक वातावरण हो जाता है, एक खास माहौल में रहते हैं, हमें ये नहीं पता चलता। मैंने फील्ड के बहुत सारे शोज किए हैं, जम के किए हैं। जब मैं न्यूज 24 में था, तभी मैं फील्ड में जाके खूब काम करता था। जी न्यूज में भी मैंने खूब काम किया, एबीपी न्यूज में कौन बनेगा प्रधानमंत्री से लेकर कौन बनेगा मुख्यमंत्री और कौन बनेगा मेयर, इस तरीके के शोज में कर चुका हूं। ये सारे शोज पब्लिक के बीच जाकर होते हैं। आप जब पब्लिक के बीच जाते हैं तो आपको ये पता चलता है कि आपको कैसे चीजों को मैनेज करना है, क्योंकि उसमें हर तरह के लोग होते हैं और अचानक कुछ भी एडिट नहीं है। अगर मान लीजिए अचानक से किसी ने कोई गाली भी दे दी आपके माइक के सामने, वो चीज ऑन एयर चली जाएगी। तो आपको कैसे उन चीजों पर ध्यान रखना है, उन चीजों को कैसे बचाते हुए चीजों को पहुंचानी है, इसका अनुभव तभी होगा जब आप फील्ड में जाकर काम करेंगे। और उसके लिए रिपोर्टिंग बहुत जरूरी है। ये भी जो शोज मैं कह रहा हूँ ना, जैसे कौन बनेगा मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, ये भी लाइव शोज होते हैं। ये भी अचानक से आपको कोई चैनल नहीं दे देगा करने के लिए, कल को अगर आपको नौकरी मिल भी गई तो, क्योंकि इसमें भी कई तरह के खतरे होते हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। जब मैं अभी बिहार में कौन बनेगा मुख्यमंत्री कर रहा था, तो वहां तो बहुत सारी चीजें हो गई थी, मेरे ऊपर अटैक भी हो गया था लाइव शो के दौरान। वो बहुत सारी अलग चीजें हैं, वो दूसरी कहानियों में बताऊंगा आपको। लेकिन रिपोर्टिंग जब आप करेंगे, लोगों के बीच जाएंगे, तो आप समझ पाएंगे कि आखिर लोग सोचते क्या है, और लोग जो सोचते हैं उसकी झलक हमारी पत्रकारिता में अगर हो तो हम अच्छे पत्रकार हैं। जैसे अगर आप में तीन चार नाम अगर लेंगे आप, जो जिन्हें आप अच्छे जर्नलिस्ट के तौर पर जानते हैं, वो तमाम वो लोग हैं जिन्होंने फील्ड में जाकर भी काम किया है। क्योंकि जो सिर्फ और सिर्फ एंकर होगा, वो थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है कि मशीनी बन जाएगा। मतलब क्या बोलूं मैं आपको, उसके अंदर वो ना, वो संवेदनाएं उस तरह की नहीं होंगी। क्योंकि पब्लिक के बीच जब आप जाते हैं तो आपको ये पता होता है कि अगर वाकई में हकीकत क्या है, मतलब किस तरह के हालात हैं, जो जो चीजें वहां जाकर आप देखते हैं ना, वो आप बेहतर तरीके से बयां कर पाते हैं, ये मुझे लगता है। तो रिपोर्टिंग बहुत जरूरी है, फील्ड में जाना बहुत जरूरी है। और आप एक काम ये जरूर कीजिएगा अभी इंस्टीट्यूट में आप, कि दो दो चार चार बच्चों का ग्रुप बनाकर वैसे जाइए, लोगों से बातचीत करिए। आप उनको बोलिए कि मैं तो पत्रकारिता का मैं स्टूडेंट हूँ, आप कभी मार्केट में चले जाएं, कभी जब इलेक्शन की कवरेज हो रही होती है तो किसी स्टेट यूपी में चले जाइए, पांच सात बच्चों के जत्थे के तौर पर वहां लोगों से बातचीत करिए। नहीं तो कोई शो चल रहा है, वहां जाकर खड़े हो जाइए, चुपचाप देखते रहिए। उन चीजों से बहुत कुछ आप लोग सीखेंगे, और इस तरह की ट्रेनिंग जब आप इंटर्नशिप करने के लिए आएंगे इंस्टीट्यूट में, तब भी आपको दी जाएगी। जी सर, प्रथम का एक सवाल है दैट यू सेड जर्नलिस्ट बिकाऊ नहीं है, सो व्हाई डू सम जर्नलिस्ट ओनली स्पीक फॉर द गवर्नमेंट एंड नेवर हाईलाइट दी यू नो रॉन्ग थिंग्स डन बाय दी गवर्नमेंट एंड वाइस वर्सा। मतलब कुछ लोग सिर्फ या तो क्रिटिसाइज कर रहे होते हैं या फिर अप्रिशिएट ही कर रहे होते हैं, एक बैलेंस की बात कर रहे हैं कि वो मिसिंग दिखता है कई बारी, तो उसके लिए मतलब क्या आप कहना चाहेंगे? नहीं देखिए, बैलेंस आपको जिसमें मिसिंग दिखता है, मैं तो बहुत स्पष्ट तरीके से बोलता हूँ, आप उन्हें देखना छोड़ दीजिए, वो सुधर जाएंगे। टीवी जो माध्यम है ना, ये जनता से संबंधित चीज है। टीआरपी जो आती है, बिना टीआरपी के कोई चैनल चल नहीं सकता, और टीआरपी आती है दर्शकों के देखने से। दर्शक जिस दिन ये तय कर लेगा कि जो लोग गलत हैं, लेफ्ट या राइट हैं, उन्हें हमें देखना ही नहीं है, छोड़ देना है उन्हें, वो अपने आप ठीक हो जाएंगे। अब दिक्कत ये है कि लोग कहते तो ये हैं कि आप एक अच्छी पत्रकारिता करें, आप इधर ना जाएं उधर ना जाएं, लेकिन उन्हें पसंद वही होता जो उनके मन की बात पे है। अब हर इंसान कहीं ना कहीं किसी तरफ झुका हुआ है, कोई राइट झुका हुआ है, कोई लेफ्ट झुका हुआ है, कोई मध्य मार्गीय है। अब जिसे अपने मन की बात जहां सुनने को मिलती वहां पहुंच जाता, उसे देखता भी, और बाद में फिर उसे उसकी आलोचना भी करता है। मेरा ये कहना है कि हमें पब्लिक को क्या पसंद है उसी के हिसाब से चीजें नहीं दिखानी चाहिए, हमें जो सही है वो बताना चाहिए। ठीक है, जो प्रधानमंत्री मोदी जी के जो फॉलोअर्स हैं, उन्हें लगेगा कि नहीं, कोई चैनल अगर उन्हीं से संबंधित अच्छी चीजें दिखा रहा है उसे देखते रहें, उनकी आलोचना करें तो ना देखें, उसके लिए वो गलत है। कोई लोग हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें कांग्रेस की विचारधारा अच्छी लगती है, समाजवादी पार्टी की, बीएसपी की, डीएमके की, एआईएडीएमके की, तो उनकी एक अलग सोच होगी, उन्हें लगेगा कि उनके मन की बात जो चैनल कह रहा है वो देखें। ये देखिए, एक ना ये मानवीय स्वभाव है। आप भी अपने घरों में, आपको ये लगता होगा कि आपके मन की बात जो कह रहा है वो बड़ा अच्छा है। आपके दोस्त भी 10 होंगे, उनमें से 2 दोस्त ऐसे होंगे जो आपके मन की बात कहते हैं, वो जैसा आप सोचते हैं वैसा वो कहते हैं, आपको लगता है ये दोनों अच्छे हैं बाकी बुरे हैं। यही दिक्कत यहाँ भी हो जाती है। ठीक है, कुछ ऐसे जर्नलिस्ट हैं, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, किसी के नाम लेने की यहाँ पर आवश्यकता नहीं है, किसी खास तरह की बातें वो करते हैं, लेकिन उनको आप छोड़ दीजिए ना। मैं तो आपको कहता हूँ, जो जनता है उसके हाथ में रिमोट है, आप तुरंत उसको चेंज कीजिए, आप उसे देखिए मत। जिस दिन आपने इन चीजों को खारिज करना शुरू कर दिया, अपने आप चीजें ठीक हो जाएंगी, गारंटी के साथ मैं बता रहा हूँ। अब जैसे मैं आपको बताऊं, मेरा ट्विटर हैंडल जो है, आज से नहीं भी तो 12-13 साल पहले वेरीफाई हो गया था,
क्योंकि उस वक्त ट्विटर हैंडल का वेरीफाई होना बड़ा एक स्टेटस सिंबल के तौर पर देखा जाता है। आज की तारीख में तो 50-60 जिनके फॉलोअर्स हैं उनके भी ट्विटर हैंडल वेरीफाई हो जा रहे हैं, लेकिन मेरे फॉलोअर्स ट्विटर पर इसलिए बहुत ज्यादा नहीं बढ़े क्योंकि मैं किसी खास तरह की बात नहीं करता हूं। हमेशा मेरी जो पत्रकारिता रही वो मैं एक मध्य मार्ग लेकर चलता हूं, दोनों से सवाल पूछता हूं, दोनों की घंटी बजाता हूं और दोनों से की आलोचना भी करता हूं। मेरे मित्र तमाम दलों में लोग हैं, लेकिन वो मित्रता कैमरे के पीछे है। जब मैं सामने आता हूं तो मैं पत्रकारिता धर्म का निर्वाह करता हूं। मैंने आपको बताया जिन स्टोरीज का मैंने आपके सामने जिक्र किया उसमें पंजाब में कांग्रेस की सरकार है उसकी हमने आलोचना की, उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार है हमने उसकी आलोचना की, दिल्ली वाली जो हमने रिपोर्ट दिखाई थी यहाँ पर अरविंद केजरीवाल की सरकार है उसकी हमने आलोचना की। हम सबकी आलोचना करते हैं, हमारा काम है सिस्टम की घंटी बजाने का, सिस्टम पर सवाल खड़े करने का, वो हम लोग करते हैं। लेकिन इस तरह की जो पत्रकारिता है वो बहुत कम लोगों को आज की तारीख में पसंद आती है, जो कि एक चिंता का विषय भी है हम सभी के लिए। और इसीलिए शायद मेरे ट्विटर पर इतने फॉलोअर्स नहीं है जितने जो लोग जहर की खेती करते हैं उनके फॉलोअर्स हैं, जो लोग विश्व वमन करते हैं। तो आपको मैं कहूंगा, आप बच्चों को कहूंगा कि आप उनको देखना छोड़िए, जो सही पत्रकारिता कर रहा है उसे देखिए। आने वाला समय बहुत कुछ तय करने वाला है, यकीन मानिए चीजें बदल भी रही हैं। आज की तारीख में अब चीखने चिल्लाने वालों को बहुत ज्यादा लोग पसंद नहीं कर रहे हैं, या जो लोग किसी खास तरह की बात करते हैं, किसी कुछ खास लोगों की बात करते हैं, उन्हें भी लोग धीरे धीरे समझ चुके हैं। तो जो निष्पक्ष होकर काम करेगा, तटस्थ रहकर काम करेगा, भविष्य उसी का है। जी सर, जर्नलिस्ट की सेफ्टी को लेके गवर्नमेंट को कुछ स्टेप्स लेने चाहिए, वो ऐसा क्यों नहीं करते? खुशी शर्मा का ये सवाल है कि गवर्नमेंट जर्नलिस्ट की सेफ्टी को लेके कुछ क्यों नहीं करती है। देखिए, मैं इसके बहुत पक्ष में हूं नहीं कि जर्नलिस्ट को सेफ्टी चाहिए। एक्चुअली आप पत्रकारों को कहां तक सुरक्षा देंगे? इस देश में हजारों पत्रकार हैं और पत्रकारों को जिस दिन आप सुरक्षा दे देंगे तो फिर उसका कोई मतलब नहीं, जनता से कट जाएगा। हमें पुलिस नहीं चाहिए अपने आसपास, हम तो पब्लिक के लोग हैं, पब्लिक के बीच रहते हैं, तभी तो हम खबरों को उस तरीके से ला पाएंगे। हमें तो पुलिस की ही पोल खोलनी है, अगर पुलिस हमारे साथ चलेगी तो फिर हम क्या कर पाएंगे। हमें माहौल ऐसा बनाना पड़ेगा, समाज और देश ऐसा बनाना पड़ेगा जहां पर पत्रकारों पर हमले ना हो। पत्रकारों पर हमले बहुत होते हैं और वो करवाने वाले लोग वो लोग होते हैं जो जिन्हें वही वाली बात है जो अभी थोड़ी देर पहले मैं कह रहा, जिन्हें उनके मन की बात हम ना करें तो ऊपर हमले करवा देंगे। अब मैं आपको बताऊं, हमने कभी एक स्टोरी की थी, पंजाब की स्टोरी की थी, अवैध खनन का हमने पर्दाफाश किया, हमारे रिपोर्टर के ऊपर हमला हो गया जब वो वहां जाकर लोगों से बातचीत कर रहे थे। आपको पता होगा कि अवैध खनन जो है, जो रेत माफिया होते हैं, वो करोड़ों का कारोबार पूरे देश भर में कर रहे हैं। बातें बड़ी बड़ी की जाती हैं लेकिन उसको रोक कोई नहीं पाया है, चाहे कोई भी राज्य हो। मैं तो आपको तमाम राज्यों के नाम गिनवा दूंगा। तो पंजाब को लेकर हमने स्टोरी की, हमारे रिपोर्टर के ऊपर हमला हुआ, उसकी सूचना हमने पुलिस को दी, लेकिन पुलिस को लेकिन मुझे ये नहीं लगता है कि सरकार यहाँ जर्नलिस्ट को सुरक्षा दे, उसके पक्ष में मैं नहीं हूँ। जर्नलिस्ट अपने तरीके से काम करें, ईमानदारी से काम करें। हाँ, माहौल जरूर ऐसा बनाइए जहां पर लोग डरें घबराएं पुलिस पर हमला करने से, और ये हमला करने वाले लोग सत्ता में बैठे लोग ही होते हैं, ये भी आप जान जाइए, तो वो क्या सुरक्षा देंगे। जी यस रिमांशी, आप पूछ सकते हो। रिमांशी हेलो सर, गुड इवनिंग। माय क्वेश्चन इज दैट कि समटाइम्स डज एंकर लाइज बिकॉज ऑफ देयर सेफ्टी दैट इट माइट हर्ट हर इफ दे से द ट्रुथ। ना, ऐसा नहीं है, ऐसा तो नहीं है। मैं जब एंकरिंग कर रहा होता हूं, मैं आपको एक बात बता रहा हूं, व्यक्तिगत अनुभव से चीजें मैं बताता हूं, तो जिन चैनलों पे कई तरह के आरोप लगते हैं, तमाम तरह के चैनलों में मैंने काम किया, मैं आपको खुलकर बता रहा हूं। मतलब मुझे पता है कि बहुत सारे लोग सुन भी रहे होंगे, इसलिए इसमें मुझे कुछ छुपाने की भी आवश्यकता नहीं है। मैंने News24 में भी काम किया, News24 के बारे में ये कहा जाता है कि वो कांग्रेस का चैनल है, आरोप लगाए जाते हैं, नहीं मैं नहीं कह रहा हूं, क्योंकि राजीव शुक्ला उससे संबंधित है। मैंने जी न्यूज में काम किया, जी न्यूज के बारे में ये कह दिया जाता है कि बीजेपी से संबंधित चैनल है या बीजेपी की बातें करता है क्योंकि वहां पर चंद्रा साहब हैं, मैंने वहां भी काम किया। अब मैं एबीपी न्यूज में काम कर रहा हूं, आनंद बाजार पत्रिका समूह का ये चैनल है। लेकिन इन तीनों चैनलों में आज तक जब मैं एंकरिंग कर रहा था तो मेरे ईयरफोन में, जब एंकर एंकरिंग कर रहा होता तो पीसीआर से कनेक्टेड होता है एक ईपी के द्वारा, जो इस तरीके से कान में वो चीज लगी रहती है, मुझे कभी किसी ने नहीं कहा कि ये सवाल ना पूछो, ये सवाल पूछो, ये जरूर कहा जाता है कि ये भी सवाल पूछ लो, लेकिन कभी मुझे किसी ने ये नहीं कहा कि ये सवाल ना पूछो। और जो डर गया उसे मुझे लगता है जर्नलिस्ट नहीं बनना चाहिए। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जहां पर मैंने कहा ना प्रोफेशनल हजार्ड, मतलब जैसे पुलिस वाला, अगर वो सोचेगा कि यार कल को मुझे गोली तो नहीं लग जाएगी तो पुलिस में नहीं जा सकता है। आर्मी में जो लोग काम करते हैं, अगर वो सोचेंगे कि बॉर्डर पे कहीं युद्ध तो नहीं हो गया, कहीं मैं शहीद तो नहीं हो जाऊंगा, तो आर्मी में नहीं जा सकते। उसी तरीके से पत्रकार को ये सोचने की जरूरत नहीं कि हमला तो नहीं हो जाएगा। ठीक है, हमला हो जाएगा तो हो जाएगा, देखा जाएगा। आप ईमानदारी से काम कीजिए, और जो ईमानदार लोग हैं उनकी बहुत पूछ होती है, हमला तो क्या लोग उनका सम्मान करने लगते हैं, और हम लोग डरते नहीं है, बोलने में नहीं डरते, ये आप जान जाइए। हाँ,
कुछ मामले अगर आप दो चार ऐसी बातें अगर कहीं हुई होंगी तो अपवाद के तौर पर मैं नहीं कह सकता हूं, लेकिन मेरा व्यक्तिगत अनुभव ऐसा नहीं है। मैंने आपको उदाहरण के तौर पर तीन बड़े चैनलों के नाम बताए, तीनों जगहों पर मैंने एंकरिंग की है। आज तक मेरे ईयरफोन में लाइव बुलेटिन के दौरान किसी ने नहीं कहा, कोई आवाज नहीं आई कि आप ये सवाल ना पूछो या सवाल क्यों पूछ रहे हो ये। हाँ, दो चार सवाल जोर जरूर दिए जाते हैं कि ये भी पूछ लो। जी कार्तिकेय, आपको भी आपका जवाब मिल गया होगा। उनका भी सवाल ऐसा ही था कि कितना प्रेशर रहता है मैनेजमेंट की तरफ से या सीनियर, तो वो आपने जवाब दिया। विशाल सहाय सर हमारे आपसे सवाल करना चाहते हैं। विशाल सर जी, विशाल जी मेरे मित्र भी हैं, वो काफी समय से सवाल पूछते रहे हैं मुझसे। नमस्ते अखिलेश भाई, नमस्कार। मेरा बच्चों की तरफ से ही एक प्रश्न है जो अनुमन में देखने को मिलता है कि जब भी स्टूडेंट जो जर्नलिज्म में आते हैं उनका एक फीलिंग रहती है कि दे स्टिक टू देयर प्रिंसिपल्स, उनका अपनी एक विचारधारा है, उनकी एक अपनी प्रिंसिपल्स है। लेकिन जब आप एक पत्रकार बनते हैं, जब एक पत्रकार के रूप में आप काम करते हैं, तो उनके मन में एक प्रश्न रहता है कि यार ये चैनल किसी पर्टिकुलर चीज को बिलोंग करता है, तो वो अब क्या अपने प्रिंसिपल्स को छोड़ें या उस पर स्टिक रहें या जो चैनल कह रहा है वैसा काम करें। तो ये जो दुविधा रहती है इनके मन के अंदर, तो एज ए जर्नलिस्ट आपका इतना साल का अनुभव रहा है, तो आपने इससे ओवरकम कैसे किया? आपकी भी अपनी एक कोई धारणा होगी किसी भी विषय को लेके, लेकिन आपका चैनल जरूरी नहीं उस चीज को आपके विषय की तरह सोचे। तो ऐसे में अपने आप को कैसे करें, और ये जो यंग जर्नलिस्ट जो बनने वाले हैं, जो लोग अभी इस फील्ड में आने वाले हैं, इनके लिए क्या है कि वो इसको ओवरकम कैसे करें कि वो किस तरीके से बैलेंस बना के चले, ये मेरा प्रश्न है। ये बैलेंस बनाने का बड़ा सही तरीका ये होता है कि आप तार्किक बातें करें, लॉजिक पे आधारित हो आप जो भी बात कहते हैं। मैंने आपको अपने उदाहरण के जरिए बताया, ठीक है, हर किसी की अपनी विचारधारा होती है। हो सकता है कि आप दक्षिण पंथी हो, आप वामपंथी हो, आप मध्यमार्गीय हो, लेकिन अपनी विचारधारा को खबरों पर हावी ना होने दें। जब आप समाचार पर ध्यान देंगे ना, तो विचार अपने आप हट जाएगा। विचार वाला जो घालमेल होता है ना, वो तभी होता है जब समाचार से आप हटते हैं। खबरें दिखाइए ना, खबरों पर बात कीजिए, आप व्यूज को मत थोपिए, व्यूज जनता को बनाने दीजिए, मेरा ये मानना है। तो जो लोग नए नए बच्चे आएंगे, तो वो भी हो सकता है उन्हें कोई चीज पसंद हो, कोई चीज ना पसंद हो, लेकिन जब आप पब्लिक के लिए कोई चीज बनाते हैं, जब आप इस फील्ड में काम करेंगे, जब एक ब्रॉडकास्टर के तौर पर आप काम करेंगे, तो आपको पब्लिक को के बारे में सोचना पड़ेगा कि आप उनके बीच क्या पहुंचाएं। अच्छा देखिए, बात यह है विशाल की, एक हलवाई की दुकान में और एक न्यूज चैनल में फर्क होता है। ठीक है, हलवाई की दुकान में पब्लिक को क्या पसंद है, कौन सी मिठाई पसंद है, आप वही ज्यादा रखेंगे, वही खिलाएंगे। लेकिन मेरा मानना है कि न्यूज चैनल को ये काम नहीं करना चाहिए कि पब्लिक को अगर ये खबर पसंद है, अगर उसको लड़ने झगड़ने वाले कार्यक्रम पसंद है, अगर उसको चीखने चिल्लाने वाले लोग पसंद है, आपस में उलझ जाने वाले लोग पसंद है, तो वही हम दिखाएं। नहीं, ठीक है, वो पब्लिक को पसंद है, लेकिन लॉन्ग रन में क्या होगा, वो चीजें देखते देखते पब्लिक का जो परसेप्शन है वो बदल जाएगा। मैं आपको एक एग्जाम्पल दूंगा छोटा सा, मेरी एक सहयोगी है, मैं नाम नहीं लूंगा, उन्होंने छोटे छोटे जो बच्चे होते हैं ना, तो उनको एक लैंग्वेज कोर्स कोई एक्स्ट्रा उन्हें पढ़ना पड़ता है, या मतलब लोग दाखिला करवा देते हैं किसी बहाने वो लैंग्वेज सीख जाए। उन्होंने उसका उर्दू में दाखिला करवा दिया कि वो उर्दू पढ़ ले, उनका बेटा मेरे ख्याल से सेकंड या थर्ड क्लास में है या शायद फोर्थ में है। तो मुझसे जिक्र कर रही थी, बहुत रुआसी होकर कह रही थी कि जब वो पार्क में बच्चा खेल रहा था, तो उसके साथ के दो चार बच्चे आए, उन्होंने पूछा कि आप कौन सी लैंग्वेज पढ़ते हो, फॉरन लैंग्वेज। मैंने कहा मैं उर्दू पढ़ रहा हूँ। उन्होंने कहा अच्छा, पाकिस्तान से आए हो। अब ये बताइए आप, ये छोटे छोटे बच्चे हैं, उर्दू पढ़ने का मतलब पाकिस्तान कैसे हो गया? ये हर किसी को पता है कि पाकिस्तान से ज्यादा मुसलमान अपने देश में है, ठीक है, और उर्दू एक ऐसी भाषा है, उसकी तहजीब, उसकी सारी चीजें हिंदुस्तान में उसकी पुरानी परंपरा रही है, और उर्दू बहुत मीठी जुबान है, यहाँ की भाषा भी आप उसको कह सकते हैं। लेकिन ये किसने उसको बता दिया उन बच्चों को? तो ये तो टीवी चैनल वालों ने, हम लोगों ने किया ना, जिस तरह की लड़ाइयां, जिस तरह के झगड़े हम करवाते हैं टीवी चैनलों में बिठा कर लोगों को स्टूडियो में, ये चीजें नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी इस तरह की विचारधारा व्यक्तिगत है भी, तो आप इन चीजों को अवॉइड कीजिए जब आप पब्लिक के बीच कुछ परोस रहे हैं, खबरें बता रहे हैं। तो ये मेरा बहुत ही स्पष्ट तौर पर मानना है कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं, राह बड़ी आसान होती है कुछ लोगों के लिए कि ये सब उल्टा सीधा काम करके आप कुछ लोगों की नजर में आ जाते हैं, अचानक से आप लोकप्रिय हो जाते हैं। लेकिन अल्टीमेटली आपको ये भी देखना है कि आप 5 साल 10 साल बाद के समाज को क्या देकर जाएंगे, ये सब अगर इस तरीके का विषाक्त माहौल बना देंगे तो। जी शिक्षा, आप पूछ सकते हो, अनम्यूट कर सकते हो अपने आप को और सवाल पूछ सकते हो। सर, ये सारे फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं। शिक्षा, यस
यस मैम सर मेरा एक्चुअली क्वेश्चन है कि इस टाइम पे ये नॉर्मली ऑब्जर्व किया जा सकता है कि हर छोटी से छोटी न्यूज अगर वो जैसी बड़ी होती है तो उसमें पॉलिटिकल डिबेट्स बिठा दी जाती है, तो जो जो पॉलिटिकल डिबेट है उससे जो मेन मुद्दा होता है वो कहीं ना कहीं छुप जाता है और पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे को ओवर पावर करने की कोशिश करने लगती है, तो आपके हिसाब से ये कितना सही है और अगर ये सही नहीं है तो इसको रोका जाना चाहिए, तो ये क्यों बढ़ रहा है रुकने की जगह? ये बढ़ इसलिए रहा है क्योंकि लोगों को भी इसमें बड़ा मजा आता है, जैसे मुर्गों की लड़ाई होती है तो कैसे लोग देखने के लिए आते हैं मेलों में, तो उसी तरीके से लड़ाई झगड़े जो होते हैं ना, चीख चिल्लाहट तो पब्लिक को देखने के लिए आ जाती है, लोगों को भी इसमें बड़ा मजा आता है इसलिए बढ़ा है। जिस दिन जनता ने इसको नकारना शुरू कर दिया, जबकि जो कि आज की तारीख में धीरे धीरे चीजें हो रही हैं, आप टीआरपी चार्ट्स देखेंगे, मतलब आपको मैं बताऊं तो टीवी के डिबेट के जो शोज होते थे पहले जितना बढ़िया कर रहे थे उनकी जितनी टीआरपी आती थी अब नहीं आती है। अगर आप कोई सारगर्भित शो अब दिखाएं बहुत अच्छी तरीके से तैयार करके दोनों तरफ की बातें करके और नॉलेज वाले शोज, दर्शक आज की तारीख में वो देखना ज्यादा पसंद करता है। अच्छा, किसी मुद्दे को अगर राजनीतिक पार्टी के लोग भटकाने की कोशिश करें तो उसमें एंकर की भूमिका फिर हो जाती है कि आप उनको फिर से उसी मुद्दे पर लाइए। कई ऐसे शोज मैंने किए हैं जब आप बात कुछ भी करें, जैसे कहते हैं ना आप सवाल आम के बारे में पूछें जवाब आपको इमली का दिया जाएगा, क्यों? क्योंकि उन्हें रटा रटाया जवाब देना, उनको मुद्दे पर आना ही नहीं है, तो एंकर का काम होता है कि आप उन्हें सिर्फ मुद्दे पर लाएं। इस बारे में मैं आपको कहूंगा विनोद दुआ के कुछ शोज आप देखिएगा अगर कभी समय मिले तो। विनोद दुआ की जो पत्रकारिता का अंदाज है, मैं उनके विचारों की बात नहीं कर रहा हूँ, विचारों पर ध्यान मत दीजिएगा, जो विचार वाली चीजें उनको छोड़ दीजिए आप, क्योंकि हर किसी को कहीं ना कहीं विचारों के खांचे में आज की तारीख में बांट दिया जाता है, लेकिन जिस अंदाज में वो सवाल पूछा करते थे वो बड़ा मुझे अच्छा लगता था। जैसे मान लीजिए उन्होंने किसी पार्टी के लोगों से सवाल पूछा कि आपके राज्य में आपराधिक घटनाएं लगातार बढ़ रही हैं तो वो क्यों नहीं रोक पा रहे हैं आप, अगले ने कुछ और जवाब दे दिया, वो सुनते रहेंगे गंभीरता से ऐसे, फिर दोबारा पूछेंगे थोड़ी देर के बाद, मेरा फिर से वही सवाल है आपके राज्य में जो अपराध की घटनाएं बढ़ रही हैं उस पर आप क्या कहना चाहेंगे, फिर अगला दो तीन और जवाब देगा, फिर थोड़ी देर सुनते रहेंगे, फिर वही सवाल पूछेंगे, यानी कि एक तरीके से एक्सपोज करने का काम वो करते हैं अपने सवालों के जरिए। तो मुझे लगता है कि हमारी भी जिम्मेदारी एंकर के तौर पर कि हम खबरों पर ही बने रहें और नेताओं को इधर उधर से लेफ्ट राइट से कहीं गली से निकलने ना दें, मुद्दे पर लाएं। खुशी श्रीवास्तव, आपका क्वेश्चन। हेलो सर। हाय, गुड इवनिंग सर। मेरा क्वेश्चन ये है कि आज के टाइम में जैसे हम देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो उतनी ज्यादा इम्पोर्टेंस नहीं रखते, लेकिन क्योंकि उसमें कोई बहुत बड़ा नाम इन्वॉल्व है, फॉर एग्जांपल कोई बहुत बड़ा सेलिब्रिटी या लीडर इन्वॉल्व है तो हम उसको हाईलाइट करते रहते हैं, मतलब मोस्ट ऑफ द न्यूज चैनल्स या फिर हम दिन भर उसके बारे में ही बातें करते रहते हैं, बट जो एक्चुअल हमारा मुद्दा होता है, फॉर एग्जाम्पल हमारा जो एक्चुअल पॉइंट होता है, मीन्स जो माई लाइफ में एक्चुअली चल रही है, बट हम उसके बारे में बात नहीं करते हैं, बट जो सेलिब्रिटी का, जस्ट बिकॉज सेलिब्रिटी का एक लीडर का, हम उसके बारे में बात करते रहते हैं, तो आपको ये लगता है कि हमें वो जो मेन पॉइंट है उस पर बात करना चाहिए, ना कि कोई लीडर और सेलिब्रिटी को लेके जस्ट बिकॉज उनका मुद्दा इसलिए बात करते रहना? नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि जो आप कह रही हैं सही कह रही हैं, बात होनी चाहिए, मुद्दों की बात होनी चाहिए, लेकिन देखिए जब आप, ये मास मीडिया है, मतलब लोगों के बीच हमें पहुंचना है, ज्यादा से ज्यादा लोगों के बीच पहुंचना है, तो ये इस तरह की खबरें होती है, जैसे मैं आपको एग्जाम्पल दे देता हूँ जो आप कह रही हैं उससे संबंधित, शाहरुख खान के बेटे की जब गिरफ्तारी हुई तो हर चैनल पर वही खबर चल रही थी। अब उसमें क्या ना कि जनता की दिलचस्पी है तो पब्लिक के इंटरेस्ट की चीज भी हमें दिखानी पड़ती है। अल्टीमेटली क्या है कि हमारा चैनल, जो प्राइवेट चैनल्स हैं, वो चल रहे होते हैं पब्लिक की पसंद और नापसंद से भी, ये भी एक बड़ी, बहुत बड़ी सच्चाई है। जैसे बीबीसी है तो बीबीसी के लिए वहां की सरकारों की तरफ से बजट एलोकेट किया जाता है, लेकिन हमारे यहाँ कोई सरकारी बजट किसी चैनल को नहीं मिलता है, ठीक है ना, उसके पास अपने सोर्स होने चाहिए रेवेन्यू जनरेशन के लिए, तो उसके लिए जरूरी है कि आपकी टीआरपी आए, और टीआरपी तब आएगी जब पब्लिक उन खबरों को देखेगी। तो जनता की दिलचस्पी जिन खबरों में, शाहरुख खान बड़े स्टार हैं, ये तो आप नहीं खारिज कर सकती है ना, शाहरुख खान की अपनी बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है, करोड़ों लोग फैंस उनके हैं, अब उनके बेटे को अगर पकड़ लिया जाता है ड्रग्स के मामले में तो जाहिर तौर पर वो खबर देखना चाहेगी पब्लिक, जनता देखना चाहेगी, तो वो खबर तो आपको दिखानी पड़ेगी। हाँ, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसी तरह की खबरें हम दिखाते रहें, तो ये होता भी नहीं है। मैंने आपको बताया ना घंटी बजाओ शो आप देखा कीजिए एबीपी न्यूज पर, उसमें हम सिर्फ पब्लिक की बातें करते हैं, सिर्फ और सिर्फ पब्लिक की बात होती है, उस पर कोई व्यूज नहीं, सिर्फ न्यूज दिखाते हैं और ऐसी खबरें हम दिखाते हैं जिससे हम सिस्टम की, इस तंत्र की जवाबदेही तय कर सकें, और बहुत ही बेबाकी से हम लोग सवाल भी पूछा करते हैं, तो इस तरह के शोज भी बहुत सारे न्यूज चैनल्स पे आते हैं और भी चैनलों पर आते होंगे मुझे लगता है। जी शशांक, अब आप बोल सकते हो। यस मैम, एम आई लेबल? यस यस शशांक। हाँ सर, क्या कोई भी, जो भी गवर्नमेंट बनती है वो जर्नलिस्ट पे कंट्रोल करना चाहती है,
जबकि जर्नलिस्ट को तो ये अधिकार है कि राइट टू स्पीच होनी चाहिए और वो लोकतंत्र की चौथा स्तंभ भी है, तो फिर ये सही है कि कोई भी सत्ताधारी गवर्नमेंट है उस पर कंट्रोल करे या फिर कुछ भी टाइप ऐसे करे? नहीं, सही नहीं है, लेकिन हाँ आपकी बात सही है कि सरकार तो करना चाहेगी ना कंट्रोल। देखिए, जो भी सत्ता में होता है वो सिर्फ अभी की सरकार नहीं, कांग्रेस के जमाने में भी बहुत हुआ, इमरजेंसी का दौर क्या कोई भूल सकता है? तो हर जमाने में जो भी लोग सत्ता में बैठे रहे वो चाहते हैं कि जो पत्रकार हैं वो उनके प्रवक्ता बन जाएं, वो उनके लिए डफली बजाएं, डमरू बजाने का काम करें, उनके माउस पीस बन जाएं। लेकिन वो हमें करना है कि हम नहीं बनेंगे, और ऐसा होता नहीं है। आज की तारीख में भी बहुत लोग बहुत बेबाकी के साथ पत्रकारिता कर रहे हैं और बहुत ही ईमानदारी के साथ वो काम कर रहे हैं। ये हर सरकारों की प्रवृत्ति रही है, जो भी सत्ता में बैठेगा, चाहे वो केंद्र में हो, राज्य में हो, क्योंकि उनको तो ये चीज पसंद नहीं आएगी ना कि जो सरकार गलत काम कर रही है उसका खुलासा कोई कर दे। तो उसे छिपाने के लिए सरकार में बैठे लोग बिल्कुल चाहेंगे कि जो पत्रकार हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, उनको उनको उनका मुंह बंद कर दें। उसके 10 तरीके होते हैं, साम दाम दंड भेद, हर तरीके से कोशिश ये की जाती है। लेकिन ठीक है, कुछ लोग प्रभावित होते होंगे, लेकिन सारे पत्रकार प्रभावित नहीं होते हैं। आज भी आप देखिए बहुत सारी खबरें चल रही हैं। मैं फिर से कहूंगा, घंटी बजा शो ही अगर आप देख लीजिए रात 10 बजे, हर रोज आप देखिएगा हम इस तरीके का एक पर्दाफाश कर रहे होते हैं। विनायक यादव, आप पूछ सकते हैं अपना सवाल। हेलो सर, माय सेल्फ विनायक यादव, आई एम फ्रॉम फर्स्ट ईयर बीजेएमसी, और सर मैं आपके लाइक रिसर्च का बहुत बड़ा फैन हूँ ऐसा मैं कहूँगा तो। और सर मेरा एक सवाल है, लाइक जब 15-16 साल पहले जर्नलिज्म बहुत कम ऑप्शन होता था, तो अगर मैं जर्नलिज्म कर रहा हूँ तो मैं कह सकता हूँ मेरा ये इंस्पिरेशन है, मेरा ये आइडल है, तो उस टाइम आपका कौन था इंस्पिरेशन, लाइक मेरे को करना ही है जर्नलिज्म, इसको देख के करना है, तो आपका कौन था? दरअसल देखिए, जब मैं पत्रकारिता में जब मैं आ रहा था उस दौरान, जब मैं मतलब टीवी पत्रकारिता की अगर बात करूं तो वो एक ऐसा दौर था जब टीवी चैनल तमाम आ रहे थे। ये 2000 से 2003-04 की बात है, हालांकि मैंने टीवी में नौकरी 2005 में शुरू की, तो मुझे कई ऐसे लोग थे जिनकी एंकरिंग मुझे पसंद थी एंकर के तौर पर। जैसे सवाल पूछने का अंदाज मुझे विनोद दुआ का बड़ा अच्छा लगता था, दिबांग का बहुत अच्छा लगता था, किशोर अजवानी है उनसे भी मैं प्रभावित रहा, अभिसार शर्मा से भी मैं बहुत प्रभावित रहा। तो इन लोगों के सवाल पूछने का अंदाज मुझे बहुत पसंद आता था। उसके बाद मैंने स्वर्गीय रोहित सरदाना जी के साथ भी काम किया जी न्यूज में, तो उनका भी अंदाज मुझे बड़ा अच्छा लगा सवाल पूछने का। बहुत ही चुटीले सवाल वो पूछा करते थे, छोटे सवाल पूछा करते थे। तो बतौर एंकर ये तमाम लोग मुझे पसंद रहे। लेकिन अगर आप उस लिहाज से बात करें कि मतलब आपने किसी से सीखा या नहीं सीखा, तो शशि शेखर जी का अगर आपने नाम सुना हो, हिंदुस्तान के अभी चीफ एडिटर हैं, उनसे मैंने बहुत कुछ सीखा है, उनके साथ मैंने काम करके बहुत कुछ सीखा है और उन्होंने भी मुझे बहुत कुछ सिखाया। तो ये कुछ लोग मेरे आदर्श रहे। मैं विनोद दुआ जी से बहुत प्रभावित रहा हूँ, उनके शोज बहुत देखा करता था मैं यूट्यूब पर, और वो देख देख कर भी बहुत कुछ मैंने सीखा है। और आप लोगों को भी मैं सलाह दूंगा कि आप ज्यादा ना इधर और उधर के पक्ष में ना पड़े, सबको सुनिए, सबके विचार को जानिए, सुनिए, समझिए, और अपने आप को एक मुकम्मल इंसान के तौर पर, मुकम्मल पत्रकार के तौर पर सामने रखिए, कभी किसी से प्रभावित मत होइएगा। आदित्य गोस्वामी। ओके, गुड इवनिंग सर। सर मेरा क्वेश्चन है कि अगर हम किसी भी पॉलिटिकल इशू पे कोई आर्टिकल लिख रहे हैं, तो हमें मतलब किन किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए, जिससे कि सामने वाला है फिर समाज बढ़ के तो मतलब कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना करे। हम कुछ भी लिखें या कुछ भी बोलें, तो उसे हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि उससे समाज में विभाजन ना हो। बड़ी साधारण सी बात मैं आपको कह रहा हूँ, लेकिन ये बहुत बड़ी बात है। कुछ भी आप लिखें, कुछ भी बोलें, जब समाज की हम बात करते हैं, देखिए हम क्षणिक फायदे के लिए, अपने फायदे के लिए इस तरह का काम कर देंगे। हो सकता है सत्ता में बैठे लोग हमें बहुत पसंद कर लें, हो सकता है कांग्रेस में बैठे लोग पसंद कर लें, उनके मन की बात कह दीजिए तो, समाजवादी पार्टी के लोगों की मन की बात कह दीजिए तो वो पसंद कर लेंगे। लेकिन अल्टीमेटली जो हम समाज बनाकर जाएंगे, उसमें छोटे बच्चे, जो नई नए बच्चे आ रहे हैं, उनके लिए हम क्या बनाकर जाएंगे? मैंने एक एग्जाम्पल आपको दिया ना उर्दू वाला, अब सोचिए कोई उर्दू पढ़े इसका मतलब क्या वो पाकिस्तान से आया है? ये कौन सी बात हुई? मतलब इस तरह की जो विचारधारा है या लोगों को ऐसे सोचने का जो तरीका बनाया जा रहा है, तो गलत है ना। इससे हम सोसाइटी को कहां ले जाएंगे? वही बात है, जो भी बोलिए, जो भी करिए, ख्याल इस बात का रखिए उसे समाज बटे नहीं, है ना, उसको एक करने का काम करे वो। जी सज्जल मिश्रा। नमस्ते सर, आपने 3 अलग अलग चैनल्स के साथ काम किया है, तो मुझे ये जानना था कि तीनों के इकोसिस्टम में और विजन में क्या डिफरेंस था एंड है। आपने सैद्धांतिक किस्म का सवाल पूछ लिया मुझसे। होता है, अलग सेटअप होता है, आप जहाँ भी काम करते हैं, मतलब थोड़ा बहुत तो मैं कैसे बोलूँ कि नहीं, सारी चीज़ें एक सी होती हैं।
और कुछ कुछ एडिटोरियल लाइन भी थोड़ी बहुत अलग होती है, लेकिन कमोबेश काम वही होता है कि एंकर के तौर पर आप स्टूडियो में जाते हैं, आप लाइव न्यूज को हैंडल करते हैं, ब्रेकिंग न्यूज को हैंडल करते हैं, डिबेट के शोज करते हैं, तो आपका काम है सबसे सवाल पूछना। कुछ एडिटोरियल लाइन थोड़ी बहुत तो होती है, लेकिन मैं फिर से वही कहूंगा कि बहुत ज्यादा फर्क मुझे महसूस नहीं हुआ। मैंने न्यूज 24 में भी बहुत ही ईमानदारी के साथ काम किया और मुझे कभी किसी ने कोई परेशान नहीं किया, ये नहीं कहा कि आप इस तरह का काम करो, ये ना पूछो वो करो। सेम जी न्यूज में भी मेरा ऐसा ही एक्सपीरियंस रहा, और अब एबीपी न्यूज में मैं इतने सालों से काम कर रहा हूँ, यहाँ भी सेम एक्सपीरियंस है, कभी मुझे किसी ने सवाल पूछने के लिए मना नहीं किया। तो मैं कैसे बोलूँ आपकी कि बहुत फर्क मैंने महसूस किया है। देखिए क्या होता है, एक बहुत बड़ी दिक्कत क्या है आज की तारीख में जर्नलिज्म में, ये पत्रकारों की तरफ से दिक्कत हुई है, जब वो अपना एजेंडा चलाने लग जाते हैं, कुछ जर्नलिस्ट खुद एजेंडा चलाने लग जाते हैं, उसकी बड़ी कीमत उन्हें चुकानी पड़ती है। ये जो बार बार सवाल आते हैं ना कि मतलब कुछ पत्रकार इनकी बात करते हैं, कुछ उनकी बात करते हैं, ये सच्चाई है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनके मान लीजिए विचारधारा बीजेपी से प्रभावित है तो बीजेपी वालों की बात करने लग जाते हैं, कुछ की कांग्रेस से प्रभावित है तो कांग्रेस वालों की बात करने लग जाते हैं, लेकिन वो नहीं होना चाहिए। आपकी पत्रकारिता पर आपकी व्यक्तिगत सोच ना झलके, इस बात का हमें ख्याल रखना पड़ेगा। एक डॉक्टर जो होता है जब ऑपरेशन थिएटर में जाता है, जब मरीज का इलाज करता है, तो क्या वो पूछता है कि हिंदू है कि मुसलमान है, या ये बीजेपी का समर्थक है या ये मतलब कांग्रेस का समर्थक है? अगर कांग्रेस का है तो मैं इसका ऑपरेशन नहीं करूंगा, वो बीजेपी का है तो मैं बहुत बढ़िया, ऐसा नहीं होता ना। तो हम लोगों को भी, जर्नलिस्ट को भी उसी तरीके से सोचना चाहिए कि हम समाज के डॉक्टर हैं, हम इस सोसाइटी के डॉक्टर हैं, अगर हमने बढ़िया इलाज किया तो ये समाज बहुत बेहतर रहेगा। जी बोलिए दीपिका। यस मैम। नमस्ते सर। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि जब हम लाइव रिपोर्टिंग या फिर मतलब जो रिपोर्टर्स रिपोर्टिंग करते हैं, तो उस टाइम पे पब्लिक मोस्टली टाइम पे मतलब अब्यूजिंग लैंग्वेज या फिर वैसा करती है, तो उस टाइम पे हमें कैसे डील करना होता है? क्योंकि जो हमारा दिमाग होता है या फिर हर एक इंसान का दिमाग होता है, वो मतलब भड़क जाता है कि ऐसे कैसे बोल दिया या फिर इसने क्यों बोला, तो फिर मतलब हमें उन चीजों से कैसे डील करना है? आपको कूल एंड काम रहना है। जब आप एक जर्नलिस्ट होते हैं और जो फील्ड में काम करते हैं, कई चीजों का ख्याल रखना पड़ता है। क्या हुआ कि जब से ये ट्विटर, फेसबुक और ये तमाम माध्यम जो आए हैं ना सोशल मीडिया के, इन्होंने हर हाथ को ब्रॉडकास्टर बनाने का काम किया है। आज हर शख्स कुछ भी लिखता है, कुछ भी एक वीडियो शूट करता है, डाल देता है, मासेस के बीच वो चीज पहुंच जाती है। लेकिन जब आप किसी संस्था से बंधे होते हैं, जुड़े होते हैं, तो आपकी कुछ जिम्मेदारियां होती हैं, कई कानूनी बंदिशों का भी ख्याल रखना पड़ता है। अब खासतौर पर जिस तरह के शोज मैं करता हूँ चुनाव के वक्त में, उसमें तो इस बात का बड़ा खतरा रहता है जो आप जिसका जिक्र कर रही हैं, जैसे कौन बनेगा मुख्यमंत्री शो है या कौन बनेगा प्रधानमंत्री। इसमें क्या होता है कि आपके सामने कुछ अलग अलग दलों के नुमाइंदे होते हैं और पब्लिक होती है। अब पब्लिक में आपको ये नहीं पता कि अगला हो सकता है कुछ गाली भी दे दे, कुछ गंदी गाली दे दे, कुछ इस तरह के आप शब्द बोल दे जो टीवी पे वो चीजें नहीं जानी चाहिए। तो उसका बड़ा साधारण सा तरीका है, जब मैं एंकरिंग करता हूं तो मैं ऐसे गन माइक लगा कर रखता हूं, किसी से बात कर रहा हूं फील्ड में, और चारों तरफ मैं ऐसे देख रहा होता हूं, तो मुझे ये पता चल रहा होता है कि किसके दिमाग में क्या चीज चल रही है मोटा मोटी तौर पे। अगर किसी को बहुत ज्यादा मैं उत्तेजित उस दौरान देख रहा हूँ, चीख चिल्लाहट कर रहा है, वो बहुत ज्यादा उत्तेजना में, मैं उसके पास जाता ही नहीं हूँ माइक लेकर। मुझे समझ में बात आ जाती है कुछ उठपटांग करने वाला है ये, जो मुझे ढंग के लोग दिख रहे होते उनसे मैं बातचीत कर लेता हूं। और उस दौरान अगर मान लीजिए किसी ने गाली दे दी, जैसे मेरे शोज में 2-3 बार ऐसा हुआ है, लोगों ने अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया, तुरंत आप गन माइक को हटाइए वहां से और उसको अपने पास लेकर आप बोलिए कि इस तरह के शब्दों का आप इस्तेमाल ना करें, ये अपशब्द है, आपको करोड़ों लोग देश भर में सुन रहे हैं, ये गलत बात है, आप माफी मांगिए, और ये कह के आप वहां से आगे बढ़ जाइए, दूसरे से बात कीजिए। ये बड़ी बहुत ही साधारण सा तरीका है। सर बहुत सारे यहाँ पे सवाल हैं जिनका जवाब आपने दिया, जैसे कि क्वालिटीज ऑफ जर्नलिस्ट को लेके सर ने इतनी सारी चीजें जो अपने पूरे सेशन में कही, उससे आप लोग देख सकते हैं कि किस तरह की क्वालिटीज एक जर्नलिस्ट में होनी चाहिए। और सिक्योरिटी को लेके बड़े सवाल हैं, तो देखिए डरने की जरूरत नहीं है, सर ने यही कहा है, जर्नलिस्ट बन रहे हैं तो डरना नहीं है, आप जिस फील्ड में जा रहे हैं वहां पे डर के लिए कोई जगह नहीं है। और गवर्नमेंट मैं एक छोटी सी घटना बता दे रहा हूँ, उसके बाद मुझे लगता है कि बहुत समय हो गया है, तो उसके बाद बातचीत को आज हम समेट सकते हैं। तो एक छोटी सी घटना, में क्राइम रिपोर्टिंग किया करता था, 2007-08 की बात है। तो मैं गया था, देखिए पत्रकारिता में बहुत जरूरी है कि हर पक्ष को आप जाने, तो हम लोग सिर्फ पुलिस की बाइट लेकर नहीं चले आते थे, साउंड बाइट जिस पर आरोप है उसके पास भी जाया करते थे। तो हमें पता था कि एक अपराधी ऐसा है जिसके पास हम जाएंगे तो हम पे भी हमला कर सकता है। तो हमने क्या किया कि ड्राइवर को पहले इशारा कर दिया कि गाड़ी तुम स्टार्ट रखना, ठीक है, गाड़ी बंद नहीं करोगे और गाड़ी इस दिशा में रखोगे कि जहां हम फंसने ना पाए। तो उसने कहा कि ठीक है सर। फिर हम गए उस अपराधी के पास, हमने उससे बात करने की कोशिश की, मैं और कैमरामैन। उसके लक्षण से हमें ऐसा लग गया कि हमारी धुनाई करने वाला है वो, आंखों ही आंखों में कैमरामैन और हमारे बीच इशारा हुआ, जोर से हम लोग भागे वहां से और दौड़कर गाड़ी के अंदर आकर बैठे हैं। और ड्राइवर को पहले से बता दिया गया था, ड्राइवर ने एकदम फुल स्पीड में गाड़ी वहां से भगा दी। तो कई बार इस तरह के हालात में भी काम करना पड़ता है, ठीक है, तो ये इस तरीके से भी चीजें होती हैं।
अब मैं डर जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा तो फिर कैसे काम चलेगा, जाना तो पड़ेगा, बात तो करनी पड़ेगी। कई जगह ऐसा भी हुआ कि बड़े बड़े अपराधी हैं, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से बिठा के बातचीत की, चाय भी पिलाई हमें और अपना पक्ष उन्होंने बताया। जैसे मैं नक्सली इलाके में सुकमा में जब गया था कवरेज के लिए, तो नक्सलियों से जब मैं मिला जुला तो उनको लेकर जो लोगों की धारणा है उससे अलग उन्होंने मेरे साथ व्यवहार किया। तो ये चीजें भी होती हैं। जी जी, थैंक यू सर। और आपका एक्सपीरियंस इतना वर्सेटाइल है कि आई एम श्योर आपके साथ हम बात करते रहेंगे, सवाल हमारे खत्म नहीं होंगे, तो हम जरूर आपसे रूबरू मिलना चाहेंगे एंड जैसे ही पॉसिबल होगा हम आपको जरूर इनवाइट करेंगे इंस्टीट्यूट में। और स्टूडेंट से मेरा यही रिक्वेस्ट है कि हम कोशिश करेंगे कि अगले और सेशंस में एक्सपर्ट्स को बुलाएं और आपके सारे सवाल लें। सो नाउ आई इनवाइट प्रोफेसर सुष्मिता बाला, हेड डीएमई मीडिया स्कूल, टू शेयर हर कंक्लूडिंग रिमार्क्स एंड डिलीवर वोट ऑफ थैंक्स। ओवर टू यू मैम। थैंक यू मनस्वी। गुड इवनिंग एवरीवन प्रेजेंट हियर। वाकई में बहुत इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव सेशन था ये, एंड थैंक्स अखिलेश जी, आपने इतने आसान तरीके से स्टूडेंट को इतनी सारी चीजें, इतने सारे टिप्स दिए कि बहुत ही मजा आया सुनने में। मेरे ख्याल से स्टूडेंट्स को भी बहुत इंटरेस्टिंग लगा होगा, आपने इतनी सारी इंपॉर्टेंट बात बताई। और वाकई में हम कह सकते हैं कि टीवी इतना महत्वपूर्ण औजार है कि अगर लोग इसे सीखना चाहें एज ए स्टूडेंट तो बहुत कुछ सीख सकते हैं। हम टैलेंट को बढ़ाएं, सकारात्मक सोच को रखें, नेगेटिविटी को अपने पास नहीं आने दें, इतनी सारी चीजें सर ने बताई, स्टूडेंट ने कितना सीखा, मुझे लगता है बहुत कुछ सीखा होगा। और इनके पास इतने सारे क्वेश्चंस थे, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, इनका उत्साह बना रहना चाहिए आगे भी। और जो भी लोग आए, और मैं वाकई में अखिलेश जी आपको एक बार जरूर बुलाऊंगी कॉलेज, क्योंकि बच्चों को इतना सारा आपसे पूछना है, इतनी सारी बात। नहीं नहीं, मुझे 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 मौका मिला तो मैं बिल्कुल आऊंगा, और तब मैं श्रीनगर का एक्सपीरियंस भी बताऊंगा। मैं 15 अगस्त को श्रीनगर में ही था, लाल चौक पे था। जी, तब मैं बताऊंगा जहाँ पे सिर्फ बम फेंके जाते हैं लेकिन क्या हुआ था, वो भी मैं आपको बताऊंगा। बिल्कुल। और देखो बच्चों, सर ने कहा कि अखबार पढ़िए, सकारात्मक रहिए, क्योंकि टीवी जैसे ताकत आपकी बढ़ाता है तो, लेकिन तभी बढ़ाएगा जब आप सही अप्रोच के साथ चलेंगे। आप अगर नेगेटिविटी लेके चलेंगे तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी और आप जो करना चाहते हैं वो नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए सकारात्मक सोच भी रखनी है, बहुत सारा काम करना है, क्या सही है क्या गलत है ये आपको खुद डिसाइड करना है। इतने सारे एग्जाम्पल्स सर ने दिए, उन उदाहरणों से समझना है कि वाकई में हमें क्या करना है। बहुत सारे चैनल्स हैं आपको शायद दिशा में, सही दिशा में ले जाने में असमर्थ हैं, तो आप चयन करिए कि कौन सा चैनल ऐसा है, कौन सा चैनल ऐसा है जो बायसनेस से दूर है। आपको बिल्कुल सही सोचना है, सही करना है। इतने सारे एग्जाम्पल्स के साथ, और सर ने बताया कि उनका प्रोग्राम भी अगर तुम कभी देखना चाहोगे, देखोगे, उससे बहुत सारी चीजें सीखोगे। विनोद दुआ जी का एग्जाम्पल दिया, विनोद दुआ जी के साथ उनके हमने बहुत प्रोग्राम सुने हैं, देखे हैं, और वाकई में वो बहुत बैलेंस तरीके से बोलते हैं, बहुत संभाल के, बहुत प्यार से बोलते हैं, और कभी भी बहुत ज्यादा उत्तेजना में नहीं आते हैं। अगर ये सारी चीजें स्टूडेंट सीखेंगे तो उनको समझ में आएगा कि वाकई में जर्नलिस्ट को बहुत धैर्य और संयम के साथ अपना काम करना पड़ता है, उन सारी चीजों को सोचना पड़ता है। लिखने के लिए प्रैक्टिस करेंगे तो बोलना आसान होगा। उर्दू लफ्ज में हमेशा बच्चों को बताती हूँ कि अपने स्क्रिप्ट में उर्दू के शब्दों को समाहित करो, तभी आपकी जो स्क्रिप्ट होगी वो वजनदार होगी और आप अच्छा बोल पाओगे, अच्छा लिखने के साथ साथ। तो एंकरिंग के ये सारे टिप्स हैं, लिखने के टिप्स हैं, आगे बढ़ने के लिए बहुत सारे टिप्स हैं। सर ने एक वर्ड का यूज किया था, संवेदना। जब आप फील्ड में जाते हैं, हो सकता है आप एक्सीडेंट कवर करने जा रहे हैं, हो सकता है आप रैली कवर करने जा रहे हैं, एक्सीडेंट में हर तरह के लोग होते हैं। आप कई बार, तुम लोगों ने देखा होगा कि लोग पूछते हैं घायल से कि आपको कैसा लग रहा है, तो ये क्वेश्चन तो कभी होना ही नहीं चाहिए, घायल को तकलीफ ही होगी ना। तो ये आपके पास संवेदना होगी तो आप उसे सही प्रश्न पूछेंगे, आप उनसे सिंपैथी रखेंगे, आपके पास एक प्रॉपर डिक्शनरी होगी अगर आप काम करेंगे, अच्छी तरह लिखेंगे, तो हर तरह की स्टोरी के लिए, हर तरह के काम करने के लिए बहुत प्रैक्टिस की जरूरत है, बहुत सारा काम करने की जरूरत है, बहुत कुछ सीखने की जरूरत है। सो थैंक यू अखिलेश जी, थैंक यू एवरीबॉडी प्रेजेंट हियर, और जितना सर ने बताया है उसको फॉलो करना है, उसके अकॉर्डिंग काम करना है और अपने उत्साह को बराबर बना के रखना है,
ताकि हमेशा इतने सारे क्वेश्चंस आप लोगों के पास रहें. सो थैंक यू, थैंक्स टू ऑल ऑफ यू. थैंक यू मैम, थैंक यू सर. आई वंस अगेन थैंक यू अखिलेश जी फॉर शेयरिंग हिज एक्सपीरियंसेस विद ऑल ऑफ अस टुडे. इट वाज आवर प्लेजर टू होस्ट यू. आई ऑल्सो थैंक मैनेजमेंट एंड लीडरशिप टीम ऑफ डीएमई फॉर सपोर्टिंग अस इन आवर एंडेवर्स. आई थैंक स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स फॉर ज्वाइनिंग अस. Our next session with Mr. Aman Chopra, anchor from News 18, is scheduled on November 29th, Monday, 10 a.m. So now I'll take your leave and see you on Monday. Thank you, everyone. Bye. In DME, we believe in engagement and empowerment of students. And since the time this COVID-19 struck in 2020, we intensified this whole process. For the education sector, it was a big challenge at DME. Our small dynamic team decided to take this challenge head on. We organized different kind of programs, different webinars, wherein the distinguished people from the industry and other walks of life, they are invited to interact with the students. We try to keep them engaged in taking out newsletter, writing stories, editing stories, and not only that, they make posters, they make cartoons, they write pieces for the newsletter. Mentoring cell at DME is a very unique feature in the ecosystem of education. While the subject teachers forge the knowledge domain strongly, it is the mentors who reach out to students in difficult times. During pandemic, when our students faced loss of their loved ones, home isolation, and several other family issues, mentors ensured that students remain cheerful, lively, and stay connected with us. We have ensured that our students are treated with compassion, warmth, and gentle touch. And it has been our endeavor to treat all the academic activities of our students, which includes PSDA, internal assignment, and various other curricular activities accordingly. Research cell also pays huge emphasis on interdisciplinary nature of research. In order to promote this, the research centers of the research cell were also motivated to join with each other and conduct research activities for students, faculty within DME and outside DME. While the strong academics and great industry connect is building great lawyers, media persons and managers at DME, we at Mentoring Cell are enabling these future leaders to be compassionate, emotionally strong and resilient for any times to come. We empower the students. All the schools of DME, they have their students council. In DME Media School, this council is Spark. They organize the program themselves, they take their own decisions, and they mobilize the students for all the good cause. Art has the power to unite and connect during the times of crisis. Bringing people together, sharing, soothing, and inspiring are powers of art, which have been made emphatically obvious by the DME Cultural Societies during the COVID-19 pandemic. By taking different innovative approaches in organizing various virtual competitions and events in which the students of DME have taken part with great enthusiasm and proved that DMEans are unstoppable. Care with compassion is motto of DME. During Corona period, we were always with our students. Their well-being is primary for us. We take care of our students. We met the expectations of the students, of the parents, and above all, of the industry. The placements this year were better than those of the previous years. DME is committed to supporting its students in all possible ways.